सीजीएम सर, कैन यू जी जी योर वीडियो, आप अपना वीडियो भी ऑन कर लें सर। जी जी so that everybody is able to see you as well, that will make the webinar much more interaction, much more lively, so please switch on your video also. जी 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 now I restart, now I restart please. Yes, please, go ahead. In my view, I have stated the case early. In my view, prima facie, the commission of is of cognizable offence, and the violation made under this act is of Section 3A, Section 6, Section 22. And Section 23 of PCPNDT Act 1994. On other side, this also covered under Rule 3B, 11, and 7C, 17 of PCPNDT Rules 1996 up to some extent. As per problem given, the hoarding displayed was on the name of Dhol Clinic, that is Messrs. Vibgyor Clinic. And as per spirit of Section 22 of the Act, the whole organization will be prosecuted as defendant along with their concerned person. As far as evidence is concerned, according to Section 30 of PCPNDT Act and Rule 12 of PCPNDT Act, PCPNDT Rule 1996, records, documents, books, pamphlet, advertisement, or any other material object. In this case, sample medicine also may furnish as evidence. Also, in my view, screenshot or photograph taken by Mr. A can be admitted as evidence by virtue of Section 65A and Section 65B of Indian Evidence Act, as has been propounded by Honorable Delhi High Court in RFA number 744/2016, that is Puneet Prakash versus Sushil Kumar Singhal, and also subject to the satisfaction of the condition laid down by Honorable Apex Court in Safi Muhammad versus State of Himachal Pradesh, and the citation is within bracket 2018 bracket close 2 SCC 801. Talking about the punishment relief, as per provision of Section 22 within bracket 3 of the Act, an imprisonment of 3 years, up to 3 years, and fine up to 10,000 may be imposed, and also fine and imprisonment as per Section 23 can be imposed. As far as question number 5 is concerned, since the foremost requirement of registration of a clinic as per Section 18 of the Act 1994 and Rule 4 of PCPNDT Rules 1996 are not being fulfilled by the Vibgyor Clinic, hence this clinic cannot be registered under the PCPNDT Act. Thank you very much for patient hearing. Jai Hind. Thank you so much, sir. So can
We are not able to hear you. Okay. Yeah, okay. I'm so sorry. Can I request Rajiv, Rajesh Tripathi sir, to please switch on the video. He's not seen. So please switch on your video. Tripathi sir. I think he is unable to switch on his video. So can I request Maheshwaram sir to please give his opinion on the case presented? I think Shivananji has covered all the aspects that were required. But I would like to ask him, how did he say that Rule 3B has also been violated? And can he please give an illustration as to what has been stated in the Shafi Muhammad case of 2018 that he talked about from the Honorable Supreme Court of India, which becomes applicable over here? What is the ratio of that judgment that would become applicable over here? Sir. Sir. So far as 3B, Section 3B is concerned, can you hear me, sir? Yes, yes. जी बताएं आप शिवानंद साहब जी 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 सर ये है नो पर्सन शैल सेल एनी अल्ट्रासाउंड मशीन इमेजिंग मशीन और स्कैनर और एनी अदर इक्विपमेंट कैपेबल ऑफ डिटेक्टिंग सेक्स ऑफ फिटस और एनी अदर जेनेटिक काउंसलिंग सेंटर तो इन माय व्यू एनी अदर इक्विपमेंट and any genetic counseling, this is covered under the problem given to us. अच्छा क्योंकि हमें ये लग रहा था कि क्योंकि यहाँ पे sex selection का matter है, sex determination का matter नहीं है, क्योंकि एक तरह से यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि आपको क्या चाहिए, पुत्र चाहिए, तो उसके लिए वो पहले से जो भी technology का प्रयोग वो करेंगे तो वो सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपको पुत्र ही प्राप्ति हो, तो ये सर जो डिटरमिनेशन से ज्यादा ये सेक्स सिलेक्शन का मैटर है मेरे ख्याल से 3A जो है वो ज्यादा यहाँ पे होगा, 3B का बहुत एप्लीकेशन है शिवानंद साहब ना हो यहाँ पे सर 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 जी अच्छा और एक और चीज हम कहेंगे शिवानंद साहब के हम जैसे कि कल हमारे एक पैनलिस्ट सर, सर एक मिनट सर मैं करना चाहूंगा सर जी मैंने सर जो शुरू में क्वेश्चन नंबर 1 के संदर्भ में सेक्शन 3A ही बताया था और रूल 3B है अच्छा नहीं रूल 3B भी जैसे है बेटा रूल 3B बात कर रहा है जी रेगुलेशन ऑफ पोर्टेबल मशीन की बात कर रहा है जी ये नहीं सर ये पहला सर जो मैंने सेक्शन बताया था वो एक्ट का सेक्शन 3A ही बताया था सर जी जी नहीं और रूल 3B भी स्वानंद साहब उसमें वो रेगुलेशन ऑफ पोर्टेबल मशीन्स का है तो थोड़ा सा ओवरलैपिंग हो गया होगा नहीं नहीं नॉट सो लेट मी एक्सप्लेन सर जी जी हाँ जी सर उसमें है सर कि उसमें सर लास्ट में अगर देखेंगे तो क्योंकि वो पूर्ण तरफ से रेगुलेशन और पोर्टेबल मशीन की बात कर रहा है बार देख लिया सर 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 अच्छा एक और चीज शिवानंद साहब ये शफी मोहम्मद में क्या रेशियो है जजमेंट में जो यहाँ पे जी सर अगर किसी के कब्जे में सर कोई भी सेक्शन 65A और सेक्शन 65B के संदर्भ में कोई भी डिजिटल एविडेंस है तो वो उसके संदर्भ में उसमें कंडीशन दी गई है कि किन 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 तरह से वो जी जी किस किस किन किन मामलों में एप्लीकेबल होगा और क्या क्या कंडीशन उसमें तो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट जिसके माध्यम से उन्होंने फोटोग्राफी की होगी जी सर यहाँ पे एज डिजिटल एविडेंस आप कह रहे हैं कि वो यहाँ पर जी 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 सर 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 मैम आई थिंक बाकी चीजें स्वरण साहब ने बिल्कुल कवर कर लिया है आई थिंक इट फुलफिल्स आवर रिक्वायरमेंट फॉर केस स्टडी 1 थैंक यू सर थैंक यू वेरी मच सर सो थैंक यू सीजीएम सर सो लेट मी जस्ट टेल यू दिस केस इज
अब आवाज मैडम चलिए. केस वाज फाइल्ड इन 2004 इन लखनऊ. दिस इज स्टिल पेंडिंग. तो इफ यू लुक एट इट दिस केस इज इन योर कोर्ट. मैम लेट मी एक्सप्लेन. आई हैव जॉइंट माय ऑफिस इन अप्रैल 2020 ओनली एंड टिल देन लॉकडाउन इज कंटिन्यूइंग. यस कंटिन्यूइंग और कोई काम नहीं हो पा रहा है अभी तक. तो वरना मैंने जब 10 केस देखे और पूरा चार्ट देखा तो मुझको लगा कि यहाँ लखनऊ ही एक ऐसा है जिसमें कोई भी डिस्पोजल नहीं दिखा रहा है. तो जब भी कोर्ट शुरू होगी कार्रवाई शुरू होगी क्योंकि अभी इस समय समन और NBW वगैरह भेजने की मनाही है. तो जैसे रेगुलर कार्रवाई शुरू होगी आई विल ट्राई माय बेस्ट टू डिस्पोज ऑल द केसेस. Thank you so much, sir. Because we have been just waiting for an opportune moment when all the cases in the Lucknow. Because they filed, the last case was filed in 2008 or 9. So these cases are pending since then. I would like to intervene that Shivanand ji is a wonderful officer. And in my opinion, we will pray to God that the court will open quickly. We are going to get results from Lucknow. And I can assure you. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Most welcome. Thank you, sir. माहेश्वरम सर एक मिनट आपका ध्यान चाहूंगा. माहेश्वरम सर कैन यू हियर मी सर. हाँ गो अहेड. हाँ सुन सक रहे हैं प्लीज बोला जाए सर. आई एम योर प्यूपिल सर. तो गुरु अच्छे होंगे तो सर से तो अच्छा होगा ही सर. थैंक यू वेरी मच सर अगेन सर. मोस्ट वेलकम. So thank you CGM sir. I am also hoping because this case it was I started working and this case was there for continuous 3-4 weeks. This advertisement was being appeared. Case went in court in 2004 and in the meantime he has opened 7 more clinics Vivgyor everywhere. This Vivgyor is there in Uttarakhand, other states also they have in Gorakhpur and other places. So I believe that as sir we are all hoping that this case is श्री रत्नेश दीप कमल आनंद एंड सर दिस इज केस स्टडी नंबर 2 व्हिच यू हैव टू प्रेजेंट. सर प्लीज ट्राई टू स्विच ऑन योर वीडियो सो दैट वी आर एबल टू सी यू. हेलो हेलो यस सर. हाँ कहने में ये हमने पढ़ा. हेलो हेलो I am the Krishna Kamala. I think we are reconnecting him so that we can get a better this thing clarity. There was no clarity in the voice, so we are just trying, hoping that this technical glitch will settle down in a minute. He is on. Hello. My name is Rajesh Agarwalana, CGM Ghaziabad. There are 7 cases pending in my court. 3 of which are being stayed by the local High Court and 4 are pending. Since I joined the association in the month of April, from 10 August, COVID lockdown is going on. So there is no file. आपका वॉइस बहुत इंटरप्टेड है. सर तो हम आपकी प्रॉब्लम फिक्स करने की कोशिश करते हैं. नहीं तो आप अपने फोन से भी ज्वाइन कर सकते हैं. हम आपको लिंक आपके मोबाइल फोन पे भेज देते हैं. तो
बेहतर ज्वाइन कर पाएंगे और हम दूसरे अगले फोन करके बता दें उनको, उनको दोबारा लिंक भेज। सर अब केस नंबर 3 पे चले सर। सर आपकी आवाज बहुत डिस्टर्ब है, हम लोग सुन नहीं पा रहे हैं। सर लिंक आपके मोबाइल पे भेजते हैं, अभी आराधना आपसे बात कर रही है, मोबाइल पे लिंक भेजेंगे, उससे ज्वाइन कीजिएगा। तो देन यू गो अहेड टू केस नंबर 3 व्हिच इज बीइंग केस नंबर थ्री। सर आप अपना ऑफ कर लीजिए, सर अपना माइक ऑफ कर लीजिए, सीजीएम गाजियाबाद सर। हाँ sure. सर हम लोग केस नंबर 3 की तरफ चल रहे हैं। सो आई विल रिक्वेस्ट सीजीएम गोरखपुर। हेलो, आवाज बिल्कुल चली गई। नहीं नहीं वो भी नहीं दिख रहा है मुझे, राजीव महेश्वरम सर और वो, देयर इज नो वॉइस। कुछ गड़बड़ होगी, क्या करें। हो रहा है? नहीं नहीं बट वो लोग नहीं दिख रहे ना, महेश्वरम सर। ओके सो ऑल राइट, सो वी कैन गो अहेड विद केस नंबर 3 व्हिच इज बीइंग प्रेजेंटेड बाय द सीजीएम ऑफ गोरखपुर मैडम तारकेश्वरी सिंह। सो कैन आई रिक्वेस्ट यू मैम प्लीज टू स्टार्ट प्रेजेंटिंग योर केस नंबर 3। वैभव एन आई, डॉक्टर वैभव एम आई ऑडिबल? ओके सो कैन आई रिक्वेस्ट गोरखपुर सीजीएम मैम तारकेश्वरी सिंह टू प्रेजेंट केस नंबर 3। हेलो, हाँ मैम प्लीज गो अहेड। थैंक यू नीलम जी, मैं ऑडिबल हो रही हूँ ठीक से? हाँ जी एब्सोल्युटली, यू आर क्वाइट वेल ऑडिबल। ओके थैंक यू नीलम जी। जो मुझे केस स्टडी 3 दी गई है वो हम उसके संबंध में बताना चाहती हूँ, ये डिकॉय ऑपरेशन पर है। केस है वो ये है कि एक इटावा में सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा सीएमओ से एक इन्फॉर्मेशन मांगी गई कि वहाँ पे कितने अल्ट्रासाउंड सेंटर रजिस्टर्ड हैं। उसकी इन्फॉर्मेशन के बाद में वो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन एक डिकॉय ऑपरेशन कंडक्ट करती है और अपनी एक फीमेल एम्प्लॉय जो प्रेगनेंट थी उसको एज अ डिकॉय ऑपरेशन के लिए नॉमिनेट करती है एंड उनके साथ में एक मेल जाते हैं जो उनके एज अ स्पाउस जाते हैं। जब हाँ वो संपर्क करते हैं तो बता लेडी अपनी कंप्लेंट करती है कि उसको सीवियर स्टोमक क्रम्प हो रहा है और जब उससे पूछा जाता है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उसको कोई मेडिकल प्रॉब्लम हुई है या और भी किसी डॉक्टर को इस संबंध में कंसल्ट किया गया है तो वो कहती है कि ऐसा नहीं किया गया है। जो उसके अटेंडिंग डॉक्टर होते हैं उसके द्वारा फॉर्म नंबर FNG नहीं भरवाया जाता है और ना ही उसे साइन कराया जाता है और उसको जाता है कि वरी होने की जरूरत नहीं है, अल्ट्रासाउंड में दिक्कत नहीं आएगी। और देन उसको ये इस ड्यूरेशन में उसको ये नहीं बताया जाता है कि अगर अल्ट्रासाउंड किया जाएगा उसका तो उसके साइड इफेक्ट क्या होंगे। देन जो लेडी के साथ में की स्पाउस मेल जो जाते हैं वो पूछते हैं कि क्या सेक्स डिटर्मिनेशन पता चल सकता है कि जो गर्भ में बेबी है वो मेल है या फीमेल है, तो डॉक्टर बोलते हैं ओके बता सकते हैं। देन वो मेल फिर पूछते हैं कि इससे कोई लीगल कॉम्प्लिकेशन आपको या मुझे तो नहीं होगी, तो डॉक्टर बोलते हैं नो नहीं होगी, दिस इज लीगली राइट, ठीक है हम कर सकते हैं। देन उन्हीं के प्रमाइसिस में एक टेम्पल था, टेम्पल में दो मूर्तियां रखी थी, एक मेल और एक फीमेल, तो डॉक्टर बताते हैं कि हम सेक्स पता करने के बाद में अल्ट्रासाउंड के बाद में बताएंगे कि जो गर्भ में बेबी है वो मेल है या फीमेल। उसके बाद में जब वो अल्ट्रासाउंड की प्रोसीडिंग कंडक्ट की जाती है उसी समय एक प्लांट फोन आता है और वो लेडी ये कहते हुए कि फैमिली इमरजेंसी है वहाँ से चली जाती है और उसके लिए अल्ट्रासाउंड के लिए नेक्स्ट डेट ले लेती है। देन इस पूरी प्रोसीडिंग में उन्होंने ऑडियो वीडियो क्लिप बनाया होता है और जिसको वो जाके अपनी सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन को देती है।
देन वो सोसाइटी उसको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को देती है, जिसके संबंध में एक इंस्पेक्शन कैरियर आउट किया जाता है अप्रोप्रिएट अथॉरिटी के द्वारा। तो जब वो वहाँ पे इस इंस्पेक्शन के लिए जाते हैं तो वो पाते हैं कि वहाँ पे जो भी रजिस्टर है वो रजिस्टर प्रॉपरली मेंटेन नहीं है, फॉर्म नंबर एफ नहीं है, देन कंसर्न फॉर्म भी प्रॉपरली वहाँ नहीं भरे जा रहे हैं, और पीसीपीसी एंड एक्ट के अंतर्गत जो सेंटर होता है उसमें सेंटर का जो सर्टिफिकेट प्रमाण पत्र होता है उसका डिस्प्ले होना चाहिए, उस वो भी नहीं हो रहा है, और ये सब पाते हुए उस सेंटर को सीज किया जाता है और लीगल प्रोसीडिंग सीजीएम के कोर्ट में भेजी जाती है। तो दिस इज इन द ब्रीफ ये मेरा केस है। इस केस में पहला क्वेश्चन ये है कि क्या डिकॉय ऑपरेशन लीगली परमिट है। तो मेरे इस संबंध में मेरा जवाब हाँ, इन द पीएनडीटी एक्ट के अंतर्गत ये स्पष्ट रूप से प्रावधानित नहीं है कि ऐसा कोई डिकॉय ऑपरेशन किया जाए, लेकिन इसके संबंध में शासन द्वारा 2017 में जियो निकाला गया, जो जियो संख्या है 37/2017/383/5/9-2017-9(37)2017। इस जियो के द्वारा उत्तर प्रदेश शासन द्वारा मुख्य योजना चालू की गई। इन शॉर्ट में मैं इसके बारे में आपको बता देती हूँ कि जो जब जब किसी ऐसा लगता है कि पर लिंक चैन या लिंक चैन के संबंध में कोई कार्रवाई हो रही है या भ्रूण हत्या के संबंध में कोई अवैध कार्य किया जा रहा है, कुछ व्यक्ति इसमें संलिप्त हैं, तो इसके लिए कुछ गोपनीय जब सूचनाएं प्राप्त होती हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो डिकॉय समिति बनी है, तो उसके प्राप्त होने पर जो नोडल ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट में होते हैं वो उसकी सूचना की सत्यता जानने के बाद में डिकॉय ऑपरेशन कंस्ट्रक्ट करते हैं। डिकॉय ऑपरेशन में मेन तीन लोग होते हैं, एक मुखबिर होता है जो इंटीमेशन देता है कि ऐसा कोई इनलीगल सेक्स डिटर्मिनेशन प्रोसीडिंग डिस्ट्रिक्ट में चल रही है सेंटर में। सेकंड होती है वो लेडी जिसको हम मिथ्या ग्राहक बोल सकते हैं, जो प्रेग्नेंट होती है 2 या 3 मंथ की, और थर्ड होता है उस लेडी के साथ में जाने वाला एक जो उसका स्पाउस होगा, कोई फैमिली मेंबर भी हो सकता है या अदर देन कोई भी हो सकता है जो उनके साथ जाएगा। तो तीन लोग होते हैं और गवर्नमेंट द्वारा इनको रिवॉर्ड की धनराशि भी दी है, जिसमें 3 स्टेज पे इनको प्रोवाइड की जाती है। मुखबिर के लिए 60,000, जो लेडी है प्रेग्नेंट लेडी उसके लिए 1 लाख, और उसके साथ जो सहायक होता है उसके लिए 40,000। तो टोटल मिला के एक डिकॉय ऑपरेशन के लिए 2 लाख की अवार्ड की राशि प्रोवाइड की जाती है। इस संबंध में एक जो मैंने पढ़ा है इसको जियो को, उसमें यह है कि अगर किसी मुखबिर द्वारा या अन्य किसी सोर्स से नोडल ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर, स्टेट नोडल ऑफिसर को ये पता चलता है जो स्कैब अथॉरिटी के अंतर्गत पीसीपीएनडीटी एक्ट में बने हुए हैं कि ऐसा कोई सेंटर चल रहा है, उसकी सत्यता जानने के बाद ही किया जाता है। लेकिन अगर मुखबिर की सूचना पर ये पता चलता है कि ऐसा कोई सेंटर नहीं चल रहा है तो उसको डिबार भी कर दिया जाता है, और जो लेडी है जो प्रेग्नेंट लेडी है एज अ डिकॉय इस ऑपरेशन में हेल्प करती है, उसकी एविडेंस कोर्ट में रीड की जाती है। इन सब के आधार पे मैं कह ये लीगलाइज है डिकॉय ऑपरेशन। और अगर हम इस एक्ट के प्रीएम्बल में जाते हैं, प्रीएम्बल में खुद ही लिखा है कि इसके तीन ऑब्जेक्ट हैं, प्रोविजन ऑफ सेक्स सिलेक्शन, रेगुलेट प्रीनेटल डायग्नोसिस टेक्निक, प्रिवेंट ऑफ मिसयूज ऑफ द सेक्स डिटर्मिनेशन। तो जैसा कि अभी पहले मशरूम सर ने बताया और लास्ट हमारी जो 18 को जो हमारी वर्कशॉप होती है उसमें बताया गया था कि इसमें दोनों पार्टी जो एक लेडी जाती है या मेल या फीमेल जाते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन टेस्ट के लिए या डॉक्टर, उनके खुद ही इंटरेस्ट उसमें इन्वॉल्व होते हैं, तो ये सूचना नहीं आ पाती है कि ऐसा कोई रैकेट या ऐसा कोई भी टेक्निक से सेक्स डिटर्मिनेशन भाई किसी भी सेंटर में चल रही है। तो डिकॉय ऑपरेशन इसके लिए बहुत हेल्पफुल रहते हैं ताकि ऐसे सेंटर्स को सीज किया जा सके। इस संबंध में मैं आपको बताऊंगी कि राजस्थान में 2018 तक 141 डिकॉय ऑपरेशन कॉन्स्टिट्यूट किए गए हैं, जबकि उत्तर प्रदेश में जब 2017 से जब से डिकॉय ऑपरेशन के लिए ये जियो निकाला गया है और 2019 तक 9 डिकॉय ऑपरेशन हुए हैं। गोरखपुर में एक भी डिकॉय ऑपरेशन अभी तक नहीं हुआ है, जैसा मैंने यहाँ से पता किया सीएमओ द्वारा। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो दिया गया है इस केस स्टडी में, केस में किस व्हाट वॉयलेशन एंड ऑफेंस हैव बीन कमिटेड इन द इंस्टेंट केस अंडर द पीसीपीएनडीटी एक्ट।
तो इस एक्ट इस क्वेश्चन में मेरा है सबसे पहला है कि जो जब लेडी जाती है सेंटर में और उसको डॉक्टर द्वारा अटेंड डॉक्टर जो है उनको फॉर्म नंबर एफ एंड जी भरने नहीं जाते उसके बारे में ना पूछा जाता है, तो जब कोई भी लेडी किसी भी डॉक्टर के पास अपने अल्ट्रासाउंड के लिए जाएगी तो उसको साइड इफेक्ट बताए जाते हैं और उसकी सहमति ली जाती है जो उसके सेक्शन नंबर सेक्शन जो BCPDNDT एक्ट का सेक्शन 5 है उसमें है। और इस पूरे केस में सेक्शन 5 का वायलेशन हुआ है क्योंकि लेडी को उसके प्रभावों को नहीं बताया गया है और जैसा कि इस सेक्शन में सब क्लॉज 2 में दिया रखा है कि उसको बताया भी जाएगा उसकी एक प्रति भी उसको दी जाएगी, ऐसा नहीं कराया गया है। दूसरा इसमें सेक्शन नंबर 6 का वॉल्यूशन हुआ है जो जैसा कि मैंने बताया कि इसमें मेल जो लेडी जो जाती है उसके साथ मेल जो जाते हैं स्पाउस वो पूछते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन हो सकता है क्या, पता चल सकता है कि होने वाला बच्चा मेल है या फीमेल, तो ये सेक्शन नंबर 6 में प्रोहिबिटेड है कि ऐसा नहीं किया जा सकता। लास्ट अभी जो तो इसके बाद में इसका जो सेक्शन रूल नंबर 9 और रूल नंबर 10 का इसमें वॉल्यूशन किया गया है। रूल नंबर 9 ये कहता है रूल नंबर 9 में कहा गया है कि जब भी कोई मेल या फीमेल इस प्रसव से पूर्व निदान प्रक्रिया तकनीक या परीक्षण के अधीन आएंगे और उसके संबंध में कुछ भी कंसल्ट करेंगे तो उसका पूरा डाटा रखा जाएगा और वो डाटा रखा जाएगा फॉर्म नंबर जी पर। उसके बाद सेक्शन इसका जो है दूसरा है एफ पर रखा जाएगा और सेक्शन जो रूल नंबर 10 का भी इसमें वॉल्यूशन हुआ है जो जिस क्योंकि रूल नंबर 10 कहता है कि इसमें फॉर्म नंबर जी भरवाना मैंडेटरी है, शैल लिखा हुआ है शैल ऑब्टेन, तो रूल नंबर 10 का भी इसमें वॉल्यूशन हुआ है। इसके बाद रूल नंबर 17 में ये प्रोवाइडेड है किसी भी सेंटर पर जो भूण इस संबंध में सेंटर चल रहा है वांछित परामर्श प्रयोगशाला अल्ट्रासाउंड क्लिनिक ये उनको लिखना पड़ेगा अपने प्रमाइसिस पर कि इस किस गुण के संबंध में कोई भी अगर पता करता है तो ये विधि के अनुसार निरुद्ध है और ये प्रतिबंधित है। और साथ ही साथ इसका सब 17 का रूल का सब क्लॉज 2 ये भी कहता है कि हर सेंटर को अपने सेंटर पे PCPNDT एक्ट और उसके रूल्स की कम से कम एक प्रति रखनी पड़ेगी जो कि इस सेंटर में नहीं पाई गई थी जब वहां पे विजिट किया तो ऐसा कुछ भी नहीं था। और इसमें रूल नंबर 4 सेक्शन नंबर 4 PCPNDT एक्ट का सेक्शन नंबर 4 सब क्लॉज 2 का भी वायलेशन हुआ है। हेलो मैं अरविंद हेलो हाँ प्लीज हेलो हाँ हाँ आप बोलिए आप सुनाई दे रही हैं मैडम ये तो वेदर प्रॉब्लम बहुत बारिश हो रही तो मुझे लगा शायद ऑडिबल ना हो रही हो क्लियर नहीं आप ऑडिबल हैं आप क्लियरली ऑडिबल हैं प्लीज गो अहेड ओके ओके थैंक यू। जैसे सेक्शन नंबर 4 में ये बताया गया है कि जब भी इस तरह से कोई भी तकनीक का प्रयोग करके तभी किया जाएगा जब उसके संबंध में जो ये सेक्शन 4 के सब क्लॉज 3 में जो 5 जो इसमें कारण दिए गए जब ये शर्तें पूरी होंगी तभी ये टेक्निक का प्रयोग किया जाएगा। तो हमारे केस में ऐसा कोई रीजन नहीं है जिसके वजह से ये इस तरह की कार्रवाई शुरू की जानी चाहिए थी। नेक्स्ट द क्वेश्चन इसका क्वेश्चन नंबर 3 है जिसमें है कि हु ऑल विल बी एक्ट अगेंस्ट एज डिफेंडेंट इन द इंस्टेंस और हु ऑल विल बी प्रोसीड एज। तो अकॉर्डिंग टू मी इसके अंतर्गत जो सेंटर है जहाँ जिस सेंटर पे ये सेक्स रिटर्न टेस्ट के लिए मेल एंड डिकॉय ऑपरेशन के लेडी गई थी वो और जो अटेंडिंग डॉक्टर उनका उनको प्रोसीड किया जाएगा। देन इस केस स्टडी में क्वेश्चन नंबर 4 है व्हाट एविडेंस विल बी एडवोकेट फॉर द कोर्ट टू रीच द वर्डिक्ट। तो जैसे एविडेंस एक्ट के अंतर्गत 3 तरह के एविडेंस के प्रावधान किया गया है मौखिक साक्ष दस्तावेजी साक्ष और इलेक्ट्रॉनिक साक्ष। तो मौखिक साक्ष में जो लेडी डिकॉय लेडी है जो गई है जिन्होंने ऑपरेशन डिकॉय ऑपरेशन में सहयोग किया है
उनका ओरल एविडेंस कोर्ट में होती है, वो रिडेबल होगा ओरल एविडेंस के अकॉर्डिंग, एंड देन प्रिस्क्राइब अथॉरिटी, सॉरी एप्रोप्रिएट अथॉरिटी, जिस ऑफिसर ने उनको परमिट किया है उनकी कोर्ट में ओरल एविडेंस होगी. दिस इज द टू ओरल एविडेंस. हम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस में आएंगे तो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस में जो इनके रजिस्टर जो प्रॉपर्ली रजिस्टर मेंटेन नहीं थे वो रहेंगे, जो सीज नहीं, जो इनके सेंटर को सीज किया गया है वो इसमें डॉक्यूमेंट्री एविडेंस में होगा. और इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस में जो लेडी द्वारा इस पूरे ऑपरेशन का ऑडियो वीडियो बनाया गया है वो अकॉर्डिंग टू एविडेंस एक्ट परमिसिबल है, वो उसमें ग्रहण रहेगा. तो तीन तरह एविडेंस इस एक्ट में है जिसमें हम फाइनल कंक्लूजन फाइनल डेस्टिनेशन पहुंच सकते हैं. लास्ट है किस सेक्शन में इसका पनिशमेंट होगा, जो फाइनल क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 5. तो इस तरह सेक्शन नंबर 23 में ये है कि जब कोई इस एक्ट के अंतर्गत कोई यानी डॉक्टर कमिट करता है ऑफेंस, सेक्शन नंबर 23 PCPNDT एक्ट के अंतर्गत उसको पनिश किया जाएगा. इसमें रहेगा देन जिसमें 3 ईयर का पनिशमेंट और फाइन है जो मे बी 10,000 to 10,000 हो सकता है. दिस इज माई केस एंड माई प्रेजेंटेशन. मैं बताना चाहूंगी कि मेरे यहाँ 23 केस आपके द्वारा बताए गए कि पेंडिंग है, जिसमें से 3 कोर्ट हाई कोर्ट ऑनरेबल हाई कोर्ट द्वारा स्टे है. एक केस लास्ट बिफोर लॉकडाउन अबेट किया जा चुका है. बाकी केसों में प्रोसेस जारी है जिसमें 82 की कार्रवाई कुर्की की कार्रवाई लोग कर चुके हैं. और क्योंकि कुर्की हो चुकी और हमने एक स्टेप इसमें लास्ट जनवरी में उठाया था कि हमने उसके लिए डे फिक्स कर दिया है. एवरी फर्स्ट एंड थर्ड सैटरडे हम लोग स्पेशल PCPNDT के केसेस को लेते हैं ताकि प्रॉपरली उनका चेक कर सकें. थैंक यू मैम, दिस इज माई प्रेजेंटेशन. थैंक यू मैम, आपने बहुत अच्छे से प्रेजेंट किया. मेरा महेश्वरम सर, राजेश पति त्रिपाठी सर हमारे साथ हैं, उनका किसी वजह से वीडियो ऑन नहीं हो पा रहा है, बट ही इज देयर विद अस इन द मीटिंग. सो मेरा दोनों ही लोगों से, मैं स्वयं के स्तर पे जानना चाहती हूँ कि इस केस में उन्होंने कमिट किया था कि वो सेक्स डिटर्मिनेशन कर देंगे, लेकिन ये हुआ नहीं था, कंडक्ट नहीं हो पाया था और पेशेंट चली गई थी, तो क्या ऐसे में सेक्शन 6 लागू होगा, का वॉयलेशन माना जाएगा, क्योंकि अभी ये एग्जीक्यूट नहीं हो पाया था सेक्स डिटर्मिनेशन. तो मैं अपनी जिज्ञासा के लिए जानना चाहती हूँ. सेक्शन 6 पे हाँ, कुछ तारकेश्वरी कहना चाह रही है. आप नहीं रहे सर, यू आर नॉट विजिबल. विजिबल कर दो सर को, मैं उस पे मेन उस पे आ नहीं रहे लोग. हाँ सर प्लीज. जी मैम, सेक्शन 6 पे निश्चित तौर पे डाउट है क्योंकि 6 अभी डिटरमिन नहीं हुआ है, लेकिन बाकी जो चीजें इन्होंने कहा, सेक्शन 4 क्लॉज 3 है, 5 का है, सेक्शन 29 मेंटेनेंस ऑफ रिकॉर्ड का है, रूल 9 का है, रूल 17 का है, रूल 18 भी जो कोड ऑफ कंडक्ट उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है उसका भी वायलेशन है. सेक्शन 6 पे निश्चित तौर पे इसमें डाउट है क्योंकि अभी उसने कमिट किया है, अभी 6 डिटरमिन नहीं हुआ है, लेकिन बाकी जो सारी चीजें थी, जो डॉक्यूमेंट्स नहीं उसने था रखा था, फॉर्म एफ नहीं भराया था जब वो टेस्ट हो रही थी, फॉर्म जी नहीं भरा गया था, और इवन जैसे कि एक और चीज इसमें ऐड करना चाहेंगे कि सेक्शन 19 क्लॉज 4 का भी जो प्रोविजन है, अलोंग विद, बिकॉज सेक्शन 19 क्लॉज 4 शुड बी रेड विद रूल 17. Because 19 clause 4 provides that certificate of registration shall be displayed, और वो भी वहाँ पे नहीं था, तो इस लिहाज से section 19 clause 4 read with section 17. और एक चीज मैं खास तौर पे जो यहाँ पे कहना चाहूँगा कि सामान्य तौर पर जब भी इस प्रकार के केसेस होंगे तो decoy operation के संबंध में कई honorable high courts के judgment हैं. दिल्ली high court का जैसे कि एक है डॉक्टर कविता प्रमोद, नहीं सॉरी, ये बॉम्बे हाई कोर्ट का है, डॉक्टर कविता प्रमोद कांबले वर्सेस स्टेट ऑफ महाराष्ट्र का है, जो कि 11 जून 2013 का जजमेंट है, जिसमें कि डिकॉय ऑपरेशन के संबंध में कहा गया है कि देयर इज एब्सोल्युटली नो बार, और सिंस इट इज अ सोशल लेजिस्लेशन डायरेक्ट एविडेंस इज हार्ड टू कम, सो डिकॉय ऑपरेशन इस तरीके के मामले में या प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के मामले में डिकॉय ऑपरेशन के माध्यम से कोई भी साक्ष्य अगर इकट्ठा किया गया है, इट इज एडमिसिबल इन एविडेंस इन अ कोर्ट ऑफ लॉ.
और यहाँ पे एक और चीज है कि नॉर्मली जब भी डिकॉय ऑपरेशन होगा तो एक प्रेग्नेंट लेडी जिसका कि प्रेगनेंसी 14 से 22 सप्ताह का हो उसका चयन किया जाना चाहिए, वो होगी और कहीं ना कहीं से जो डॉक्यूमेंट दाखिल किया जाएगा उसका भी कॉन्सेंट इसमें दाखिल किया जाना चाहिए और एफिडेविट वगैरह और जो विटनेस हैं ऑडियो वीडियो जो बनाया गया है। तो जैसे कि अब अगर अप्रोप्रिएट अथॉरिटी दाखिल कर रही है और उनके द्वारा इंस्पेक्शन बाद में किया गया है या डिकॉय जब किया गया उस वक्त जो भी ऑडियो वीडियो की रिकॉर्डिंग की गई है, यहाँ पे ज्यादा बेहतर रहेगा कि सेक्शन 65 ए और बी ऑफ द एविडेंस एक्ट की जो रिक्वायरमेंट है कि उसमें एक स्टेटमेंट उनके तरफ से प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में प्रोफॉर्मा में दाखिल कर दिया जाए कि ये डॉक्यूमेंट है और उसके साथ साथ ये सीडी अगर है ये दाखिल की जा रही है एंड अ डिक्लेरेशन टू द इफेक्ट कि ये मोबाइल मेरे कब्जे में थी और ये चल रहा था और इसका सीडी किस कंप्यूटर के माध्यम से या कहाँ से बनाया गया है जो कि और इसमें किसी भी प्रकार की डॉक्टरिंग नहीं की गई है, कोई एडिटिंग नहीं की गई है, जिस तरीके से था उस रूप में इसको दाखिल किया जा रहा है यह चीज। और यदि डिकॉय जब हुआ है उसको कोई पैसे का भुगतान किया गया है तो पहले से जो भी करेंसी नोट है उसका नंबर अगर वो है वो भी रिकॉर्ड पे आ जाए और जो उसके पास से बरामद हुआ है पहले जो इंफॉर्मेशन थी और जो दाखिल किया गया हो पुलिस के पास या कहीं पर पहले डिकॉय के पहले और नोट जो उसके पास से बरामद हुई है उसका मिलान कि पहले कौन सा नंबर का नोट था और वो वहाँ पे है या नहीं है वह चीज एविडेंस में जरूर आनी चाहिए। तो इस लिहाज से ओवरऑल जो हम कह सकते हैं कि एविडेंस में फॉर्म एफ का जो रजिस्टर है, ओपीडी का अगर कोई रजिस्टर है, कॉन्सेंट के संबंध में क्या है नहीं है उसका डिक्लेरेशन, फिर डिक्लेरेशन ऑफ द विमेन की सेक्स रिवील की जाएगी इसके संबंध में कहा गया था, रेफरल स्लिप अगर कोई है वह दाखिल किया जाए अगर किसी डॉक्टर का है और साथ साथ जैसे हमने कहा अगर सीसीटीवी की रिकॉर्डिंग है, कंप्यूटर प्रिंटर है और अल्ट्रासोनोग्राफी जो ही है जो मशीन है उसका जो जो भी अब आप वो बेहतर समझती होंगी कि उसका कौन सा एविडेंस वहाँ पे लाया जा सकता है, ये सारी चीजें हमारे ख्याल से एविडेंस के रूप में बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाती है। एंड अदरवाइज सीजीएम गोरखपुर हैज वर्क रियली वेरी हार्ड एंड सभी चीजें उन्होंने बहुत बेहतर तरीके से हम लोगों के समक्ष उन्होंने रखा है। सो कॉम्प्लीमेंट्स फ्रॉम आवर साइड फॉर सच अ वंडरफुल प्रिपरेशन एंड प्रेजेंटेशन। यही बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें हम लोग को जरूर देख लें कि सारी चीजें वहां पे आ गई है और खासतौर पे यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रिक्वायरमेंट ऑफ सेक्शन 65A और बी जो है जिसमें कि ढेर सारे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स आ गए हैं वो रिक्वायरमेंट वहाँ पे पूरा हो जाए ये हम लोगों को जरूर सुनिश्चित करना होगा। नहीं, बहुत अच्छा सीजीएम गोरखपुर साहब ने बात कही। मैं राजीव जी को ही सप्लीमेंट करना चाहूंगा दो बिंदुओं पर कि एक तो जो जब वो डिकॉय गई है तो स्पाई कैम से, निश्चित रूप से स्पाई कैम से ही उसकी वीडियो और ऑडियो की रिकॉर्डिंग हो रही थी, तो स्पाई कैम अपने आप में एक डिजिटल इक्विपमेंट हो गया, तो उसको निश्चित रूप से जब हम कोर्ट में कंप्लेनेंट जब दाखिल करेगी अप्रोप्रिएट अथॉरिटी उसको, तो निश्चित रूप से 65B के सर्टिफिकेट की जरूरत होगी क्योंकि डिफेंस इस बिंदु पर जरूर अपना पॉइंट रेज करेगा कि इसको वैलिडली हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में 65B के अर्हताओं के साथ जैसा कि राजीव सर ने बताया उसको दाखिल किया जाना जरूरी होगा। मैं याद दिलाना चाहूंगा डॉक्टर साहब आपको बाराबंकी के केस की तरफ भी ध्यान दिलाना चाहूंगा जो राजीव जी ने बात कही, जिस समय हम डिकॉय किसी तरफ भेज रहे होते हैं तो डिकॉय को भेजने के साथ हम एक चार्ट के साथ उसको बताते हैं कि ये इसका नाम है और पूर्व में ही ये बता दिया जाता है कि इस डिनोमिनेशन के करेंसी नोट्स उसको दिए गए हैं और वो डिनोमिनेशन उसके पास पहले से रहता है और फिर जब वो पैसा पेमेंट करती है अपने सेक्स डिटरमिनेशन के पर्पस के लिए, जब वो दे रही है डिकॉय ऑपरेशन और उसके गले से जो बरामदगी दिखाई जाती है तो जो वो रिकवरी मेमो बनेगा और उसके रिकवरी मेमो में जो डिनोमिनेशन होंगे करेंसी नोट्स के वो अपने आप में एक सब्सटैंटिव पीस ऑफ एविडेंस के रूप में, कंक्लूसिव पीस ऑफ एविडेंस के रूप में वो हमारा वहां पर स्थापित करेगा
कि ये निश्चित रूप से ये वही महिला है और ये वही करेंसी नोट्स है जो प्रशासन के द्वारा उसको दिए गए थे, जो कि आज अब इस वक्त बरामदगी और सीजर के समय इनके गले से बरामद हो रहे हैं। ये अपने आप में बहुत बड़ा लिंक एविडेंस होगा। दूसरी चीज, कल भी मैंने ये बात कहनी चाहिए थी, धारा 22 सब क्लॉज 2 और सब क्लॉज 3 की तरफ ध्यान आकृष्ट कराना चाहा था इस बिंदु पर। मैं आज फिर से इसको एक विचारणीय बिंदु के तौर पर आपके समक्ष छोड़ देता हूं। प्लीज सेक्शन 22 की तरफ, अगर आप 22 क्लॉज 2 मैम 22 का सब क्लॉज 2 अगर आप देखेंगे, नो पर्सन और ऑर्गेनाइजेशन इंक्लूडिंग जेनेटिक काउंसलिंग सेंटर, जेनेटिक लेबोरेटरी और जेनेटिक क्लिनिक शैल इशू, पब्लिश, डिस्ट्रीब्यूट, कम्युनिकेट। मैं यहाँ पर कम्युनिकेट पर आपका बहुत खास तवज्जो चाहूंगा, कम्युनिकेट पर, चूंकि अभी ये सेक्स डिटर्मिनेशन का प्रोसेस पूरा नहीं हुआ, ये सेक्स सिलेक्शन का केस था नहीं, तो यहाँ पर वो प्रोहिबिशन ऑफ एडवर्टीजमेंट को बात कर सकते हैं। एडवर्टीजमेंट इंटरनेट के माध्यम से भी हो सकता है और किसी के मुखारबिंद से भी अगर अपनी बात कही जाए कि नहीं नहीं लाइए साहब, मैं तो आपका सेक्स डिटर्मिनेशन कर देता हूं, तो ये भी पब्लिशिंग है, कम्युनिकेशन है, जो सेक्शन 22 के सब क्लॉज 2 को अपनी तरफ आकृष्ट करेगा, जो कि सब्सिक्वेंटली सब क्लॉज 3 के तहत दंडनीय अपराध की श्रेणी में होगा। और मेरे ख्याल से मैं फिर से धन्यवाद देना चाहूंगा तारकेश्वरी जी को, बहुत ही शानदार, उन्होंने इतना विविध और हम लोग का भी ज्ञान वर्धन किया उस जियो के डिनोमिनेशन के साथ, जो 2017 का मुखबिर का जियो है, जिसको राजीव जी ने भी अपने सप्लीमेंट किया कि बॉम्बे हाईकोर्ट, राजस्थान हाईकोर्ट और डिफरेंट ऑनरेबल हाईकोर्ट्स के द्वारा डिकॉय ऑपरेशन को पूरी तरीके से सही करार दिया गया। थैंक यू, वी कैन मूव। आई थिंक जो मुझे जरूर लेने पड़ेंगे और कमेंट्स हैं कि इस केस में सेक्शन 6B और C दोनों की बात कर रहे हैं। सेक्शन 3 इज नो पर्सन शैल कंडक्ट और कॉज टू बी कंडक्टेड एनी प्रीनेटल डायग्नोस्टिक टेक्निक इंक्लूडिंग सोनोग्राफी फॉर द पर्पस ऑफ डिटरमाइनिंग द सेक्स ऑफ द फीटस। तो दे आर सेइंग कंडक्ट और कॉज टू बी कंडक्टेड, ये किसी ने पॉइंट आउट किया है, किसी सीजीएम सर ने, और दूसरा ने पॉइंट आउट किया है नो पर्सन शैल, ये सी है, नो पर्सन शैल बाई वॉट एवर मीन कॉज और अलाउड टू बी कॉज्ड। मतलब हो जाएगा कि मान लीजिए कि मैं अपनी पत्नी को लेके जा रहा हूँ और उस पर मैं सेक्स डिटरमिनेशन के लिए कोई अल्ट्रासोनोग्राफी वगैरह का वहाँ पे असिस्टेंस ले रहा हूँ, तो सेक्शन 23 रेड विद सेक्शन 24 जैसे कि एक प्रिजम्पशन करता है कि महिला के संबंध में माना जाएगा कि उसका कॉन्सेंट नहीं था, उसको बाध्य किया गया उस टेस्ट का। तो वी हैव गॉट टू कल्प्रिट्स इन दैट सेंस, एक तरफ वो डॉक्टर या काउंसलिंग सेंटर जो कर रहा है और दूसरा वह व्यक्ति जो जाके करा रहा है। तो कराने वाले में गर्भवती महिला पर कोई प्रिजम्पशन है कि सी हैज नॉट गिवन हर कॉन्सेंट और उसको बाध्य किया गया, तो यहाँ पे की कॉस्ट, लेकिन यहाँ पे चूंकि दिस वॉज अ डिकॉय ऑपरेशन और उसका इंटेंशन वहां पे सेक्स डिटर्मिनेशन नहीं था, इंटेंशन वॉज टू कैच हिम, टू नैप द अल्ट्रासाउंड अल्ट्रासोनोग्राफिक क्लिनिक या लेबोरेटरी जो भी है जहाँ पे ये चल रहा था। तो उस सेंस में वी कैन से दैट द प्रिपरेशन वॉज मेड, दे हैड मूव टू दैट स्टेज, लेकिन वो करता उसके पहले वो विड्रॉ कर गई, तो उस लिहाज से हम ये कह सकते हैं कि ही हैड डन एवरीथिंग एक्सेप्ट नाउ दैट द प्रोसेस, जो भी पैसा लेन देन का था या हो सकता था, हो सकता है कि भी वो बात शुरू होती उसके पहले ही वो विड्रॉ कर गई और वहां से, तो वहां पे थोड़ा सा जरूर ग्रे एरिया है, बिकॉज द प्रोसेस हैज नॉट स्टार्टेड, ही हैज जस्ट स्टेटेड कि मैं कर सकता हूँ, दैट वाज इन अ वे एडवर्टाइजमेंट जो सर कह रहे थे कि इन अ वे ही कम्युनिकेटेड दैट ही कैन डू दैट, बट नाउ तक वो अभी उस पर कुछ तय तमन्ना नहीं हुआ कि हाँ करना है या नहीं करना है, वहां पे विड्रॉ कर गए, तो उस लिहाज से थोड़ा सा वो ग्रे एरिया है जिसमें कि अब लग रहा है कि गेंद इधर भी जा सकते, लेकिन चूंकि अभी किया नहीं था, दिस वॉज जस्ट अ प्रपोजल, उसने कहा कि आप करो लेकिन कोई बात नहीं, तो थोड़ा सा वहां पे निश्चित तौर पे डाउट है। सो थैंक यू वेरी मच, वी हैड अ वेरी वेरी नाइस डिस्कशन ऑन डिकॉय ऑपरेशन। मैडम मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये जो 9 केस हैं यूपी में जो आपने कहा 9 डिकॉय हुए 2017 के बाद,
मैं आपको बता दूं ये सारे डिकॉयज या तो हरियाणा या राजस्थान से आए थे टीम, उन लोगों ने किए हैं। यूपी ने अपने आप से एक भी डिकॉय ऑपरेशन नहीं किया है और आज तक इस स्कीम में कोई पैसा भी खर्च नहीं हुआ है। सो डिकॉय ऑपरेशन की स्थिति इसीलिए हम लोग समझ रहे हैं कि शायद एप्रोप्रिएट अथॉरिटीज को इस पे लाना बोर्ड पे बहुत जरूरी है ताकि ये शुरू हो पाए। गवर्नमेंट ने काफी पैसा इसके लिए रखा है। सो बिफोर डॉक्टर वैभव, हैव यू टू एनी ऑब्जर्वेशन टू शेयर? अदरवाइज आई वुड डेफिनेटली लाइक यू टू रीड दैट सेक्स सिलेक्शन डेफिनेशन बाय द टाइम एट द एंड ऑफ द नेक्स्ट केस। So maybe you can throw light in there. What is sex selection in the definition of PCP and DT Act? So if we are ready, can I now request Ghaziabad CGM to please present case number 2? Madam, many congratulations from my side also, because it was a wonderful presentation. You really did a lot of hard work. So can I request Anand sir now from Ghaziabad to come on board and present case number 2? Is he there with us? Sir, are you there? Sir, please unmute कर लीजिए, अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए, आप अपना माइक ऑन कर लीजिए। सर आनंद सर, अपना माइक ऑन कर लीजिए प्लीज। नहीं, he's not there? उनका कुछ प्रॉब्लम है, कुछ टेक्निकल ग्लिच है, वो नहीं कर पा रहे हैं। वी मूव हैड, I think I'm going to now request the CG. Is there? Hello. Ha, please, sir. Hello, ma'am. I am audible. Yeah, very much audible, sir. Go ahead. Okay. Case number 2. I've been assigned case study 2. Now, in this case, a brief gist is that the application for right to information was filed in the CMO office calling for the number of registered ultrasound centers in district. The CMO responded with the detailed data in which 2 ultrasound centers were running unregistered. So the applicant and made a complaint to the district magistrate mentioning that the 2 centers were running unregistered. DM took action on the basis of this complaint, nominated SDM, which SDM went to the, looked in the matter, inspected it, conducted the inspection of the premises and found the complaint to be true. So he sealed it and seized the equipment. Now, the complainant filed another complaint with the DM regarding taking the legal action against the 2 centers. But after a month, no response was received from the DM office. So the first question that arises is the applicant legally entitled to institute legal proceeding under the PCP and DT Act? If so, under what circumstances? Now, if we go to the section 28, clause B. Now, a person who has given notice of not less than 15 days, the manner prescribed to the appropriate authority of the alleged offense and of his intention to make complaint to the court. Here, after making complaint for 1 month, 1 month has passed and DM has not taken any action against the 2 unregistered ultrasound centers. So he filed a complaint. Now, the question was whether he is eligible or not. He is legally entitled to file the legal proceeding or not. Yes, he is legally entitled as per the section 28 clause B. Now, the second question that arises is what violation offense have been committed in the incident case under the PCPMD Act. Now first, the offenses committed are under the section 3B and rule 3A. Because the unregistered center of the ultrasound machine could not, I'm sorry,
ultrasound machines cannot be sold to unregistered ultrasound centers for the purpose of sex selection. Now, section 17, clause 4D, इसका भी ये ना उल्लंघन हुआ है क्योंकि अपंजीकृत केंद्र के अंतर्गत लिंग चेन तकनीक का दुरुपयोग की सूचना के बाद भी वित्त प्राधिकारी के द्वारा उपयुक्त विधिक कार्रवाई न किया जाना और स्वतंत्र अन्वेषण न कराना और नियम 18 का उपनियम 6 का उल्लंघन किया. वित्त प्राधिकारी के द्वारा अपंजीकृत अल्ट्रासाउंड मशीन के स्वामी विक्रेता के विरुद्ध शिकायत फाइल ना करना, निगरानी ना करना, अपंजीकृत अल्ट्रासाउंड मशीन की पहचान के लिए सर्वेक्षण ना कराना. सेक्शन 18 का उल्लंघन है बिना पंजीकरण के अल्ट्रासाउंड केंद्र का संचालन करना. सेक्शन 23 के अंतर्गत इस अधिनियम के यह उल्लंघन हुआ है. अल्ट्रासाउंड केंद्र बिना पंजीकरण के संचालित चल रहा था. सेक्शन 25 का भी उल्लंघन हुआ है. और सबसे बड़ी बात है कि जो इसमें जो जब एसडीएम ने इसमें इंस्पेक्शन किया था तो उसने ये पाया था कि टू सेंटर्स वेर नॉट मेंटेनिंग ओपीडी रजिस्टर एंड रिकॉर्ड्स ऑफ फॉर्म एफ, सो विच इज अ वायलेशन ऑफ सेक्शन 29 एंड रूल 9. Now the third question that is, who all will be acted against as defendant in the instant case and who all will be prosecuted against. Now first of all, machine ka vikreta isme aate hain jo defendant ke taur par rahenge, accused ke kendra sanchalak, prabandhak, swami, karmchari, whether wo salary holder hai ki nahi hai, isme bhi jo appropriate authorities DM hai उनको भी ये इंक्लूड किया जा सकता है. फिर फोर्थ क्वेश्चन इज व्हाट एविडेंस वुड बी एडिक्वेट फॉर द कोर्ट टू रीच अ वर्डिक्ट. नाउ द बेसिकली इन दिस केसेस डॉक्यूमेंटेशन इज इम्पॉर्टेंट और बिकॉज ओरल एविडेंस इज नॉट सो इम्पॉर्टेंट. व्हाट डॉक्यूमेंट्री एविडेंस दैट हैज बीन रिकवर्ड फ्रॉम द अनरजिस्टर्ड अल्ट्रासाउंड मशीन्स दैट आर इम्पॉर्टेंट. नाउ उसके समय जो निरीक्षण के समय जो है ना निरीक्षण प्रपत्र तैयार किए गए थे वो एज एन एविडेंस होगा. निरीक्षण के समय केंद्र में पाए गए अभिलेख, रजिस्टर, पुस्तक, पुस्तिका, विज्ञापन या कोई भी भौतिक पदार्थ, निरीक्षण करने वाले अधिकारी एवं दो साक्षियों के बयान अंकित किए जाएंगे. फिर इसमें अल्ट्रासाउंड मशीन में दर्ज किया हुआ कोई डाटा, प्रिंटर, कंप्यूटर, केंद्र में लगे सीसीटीवी कैमरास, उनका डाटा, अल्ट्रासाउंड के पास रहने वाले व्यक्ति का बयान. नाउ द फिफ्थ क्वेश्चन इज व्हाट पनिशमेंट और रिलीफ वुड बी द कोर्ट वुड द कोर्ट ग्रांट इन द इंस्टेंस केस. इसमें है अंडर सेक्शन 23 जो मशीन का विक्रेता है, केंद्र संचालक है, प्रबंधक है, स्वामी और कर्मचारी है, इनको मिनिमम 3 इयर्स फर्स्ट ऑफेंस के लिए 3 वर्ष की सजा होगी और 10,000 रुपये जुर्माना होगा. अगर रिपीटेड ऑफेंस किया पाया जाता कि इनके द्वारा रिपीटेड ऑफेंस किया गया है तो 5 वर्ष की सजा होगी और 50,000 रुपये जुर्माना होगा. एंड डॉक्टर्स जो यहाँ है, डॉक्टर्स जिन्होंने कंडक्ट किया है ये सेक्स सिलेक्शन किया है तो उनके निलंबन के लिए कार्रवाई की जाएगी केवल आरोप विरचित होने पर भी. और फिर धारा 25 के अंतर्गत कार्य अपराध के तहत अल्ट्रासाउंड की रहे अप्रोप्रिएट अथॉरिटी के द्वारा अपंजीकृत अल्ट्रासाउंड मशीन के स्वामी विक्रेता की पहचान के विरुद्ध शिकायत फाइल ना करना, निगरानी ना करना, अपंजीकृत अल्ट्रासाउंड मशीन की पहचान के लिए सर्वेक्षण ना कराना. इसमें जो अप्रोप्रिएट अथॉरिटीज है, डीएम, एसडीएम है, इनको भी 3 माह तक का कारावास या 1,000 रुपये या दोनों की सजा हो सकती है.
सेक्शन 27 के तहत ये संज्ञेय अपराध है, अजमानती है और नॉन कंपाउंडेबल है। थैंक यू। So I think Tripathi sir is with us. We are unable to see his video, but he is very much there. So sir, I would like to take your observations before I go to sir. Tripathi sir, are you able to hear me? I think kuch unka problem ho raha hai. Unmuted hai, lekin pata nahi sun nahi pa rahe shayad hume. Anyways, sir, kal wala sawal wo fir se jis pe ki aapse wo chahenge. और उसके अलावा सेक्शन 26 का जिक्र नहीं हुआ है, सो आई वुड डेफिनेटली लाइक यू टू थ्रो सम लाइट ऑन सेक्शन 26 इन दिस केस एज वेल एज द एप्रोप्रिएट कोड ऑफ कंडक्ट फॉर द एप्रोप्रिएट अथॉरिटी। यस, हां मैडम, प्लीज। महेश शर्मा सर, प्लीज गो अहेड विद द ऑब्जर्वेशंस यू शेयर्ड, यू वुड लाइक टू शेयर विद। बिफोर वी टेक अप द इशू दैट हैज बीन रेज्ड बाय मैम, certainly I would like to add इसमें कि सबसे पहले CGM साहब के द्वारा बहुत शानदार प्रेजेंटेशन था और बहुत विस्तार से आपने सभी चीजों को कवर किया है। इसमें बस हम जोड़ना चाहते हैं, समय नहीं मिल पाया था सर। नहीं, हम समझ सकते हैं कि कितने व्यस्त रहते हैं CGM बिकॉज यहाँ पे कहीं ना कहीं से रूल 3A भी जो है उसका भी वायलेशन हुआ है, क्योंकि जो रूल्स में बहुत स्पष्ट तौर पे है कि किसी भी अनरजिस्टर्ड जेनेटिक काउंसलिंग सेंटर या जेनेटिक लेबोरेटरी या जेनेटिक क्लिनिक को कोई भी इस प्रकार की मशीन नहीं बेची जाएगी जिसका कि पंजीयन नहीं हुआ है। तो इनके पास से जो मशीन बरामद की गई है उसके संबंध में जरूर पता किया जाना चाहिए कि इसका क्रय इन्होंने कहाँ से किया, क्योंकि विक्रय पर भी स्पष्ट तौर पर इसमें पाबंदी है कि कोई भी गैर पंजीकृत इस प्रकार के क्लिनिक को इस प्रकार की मशीन का विक्रय, तो उनको उनका भी पता करके उनके खिलाफ भी यहाँ पे एक्शन ली जानी चाहिए। आप मैं फोन कर लेंगे, बता दूंगी। ठीक है, और बाकी जैसे कि सेक्शन 29 है जो कि रिकॉर्ड्स वगैरह की मेंटेनेंस रिलेटेड विद सेक्शन 9, यह सब कुछ यहाँ पे आच्छादित हो रहा है। और अब जैसे कि एक मैम के द्वारा प्रश्न उठाया गया था कि सेक्शन 28 अंतर्गत और जहां से भी खरीदा है वो किस प्रकार का फर्म है, कि पार्टनरशिप फर्म है या कोई कंपनी के रूप में रजिस्टर्ड है या डायरेक्ट, वो दैट वुड हैव टू बी इन्वेस्टिगेटेड कि वो कहां से आया है। अब ये है कि चूंकि एक प्राइवेट व्यक्ति यहाँ पे इन्वॉल्व है, उसकी अपनी लिमिटेशंस हो सकती हैं। अप्रोप्रिएट अथॉरिटी जैसा कि दिख रहा है कि बहुत इंस्पेक्शन के बाद कहीं ना कहीं से रिलक्टेंस रही है केस को फाइल करने में। आज ही मैं एक केस पढ़ रहा था कानपुर देहात से संबंधित, ऑनरेबल इलाहाबाद हाईकोर्ट का 2019 का जजमेंट है जिसमें कि 2010 में इंस्पेक्शन किया गया और केस जाके 2015 में कानपुर देहात के CGM के पास दर्ज की गई। तो उसमें आया कि 368 का जो खासतौर पर CRPC का लिमिटेशन का है कि लिमिटेशन भी यहाँ पे क्या लागू होगा 468 का, तो उसमें फिर वो देखा गया कि उन्होंने 2013 में कानपुर नगर में किया था, फिर जुरिसडिक्शन चेंज हो गया। खैर, कहने का ये तात्पर्य है कि अब अगर एप्रोप्रिएट अथॉरिटी को उसने सूचना दी और एप्रोप्रिएट अथॉरिटी केस वहाँ पे फाइल नहीं कर रही है, अब जो समय 15 है, पहले 30 दिन था, और कोड ऑफ कंडक्ट जो बनाया गया है इसमें 18A रूल में, और उस कोड ऑफ कंडक्ट में ये दिया गया है कि क्या चीजें एप्रोप्रिएट अथॉरिटी को करनी है, और उसमें वो यह भी आता है कि अपने कार्य को बखूबी करेंगे और एक्ट के अंतर्गत जो कुछ भी अपेक्षा उनसे की गई है विच इंक्लूड्स फाइलिंग ऑफ केस, वो पूरा करेगा। अब एक एप्रोप्रिएट अथॉरिटी अगर नहीं कर रही है तो क्या उनके खिलाफ भी कोई क्रिमिनल लाइबिलिटी बन जाती है क्या? तो इसमें फिर ओपिनियन, दिस इज अ डिबेटेबल मैटर। आई कैन नॉट से कि वॉट एवर वी आर ओपाइनिंग और वॉट एवर वी आर सेइंग is the final word, but in our opinion this will create unnecessary hindrance in the matter, because somehow prosecution sanction will have to be taken from the state government, and this is the expectation. There is no provision under the PCPNDT Act where this is an offense. Whatever offense has been
provided is with respect to the person or the clinic who is conducting or who is getting the sex selection or sex determination. Now, we can say that in that context, if the Honorable Supreme Court says that the courts have to decide the matter within 6 months, tomorrow, madam may say that CGM sahab ke khilaaf mukadma karenge ki 6 months mein unhone case decide nahi ki. There is no end to that. Because this is a duty expected and this is a code of conduct expected. We can initiate disciplinary action against by making a complaint to the state government that the DM concerned or the appropriate authority is not taking action. But initiation of criminal action, whether that be under the PCPNDT Act or under Section 166A of the IPC, I think there is a doubt on that. I don't say what we are saying is the final word, because it will create new complications and many things will have to be undertaken. And since the Act itself is providing that if the appropriate authority is not taking action, chuki yahan pe ek dusra upkram diya gaya hai, agar koi upkram nahi hota ki unhi ko case file karta wo na karte, tab to fir ek dusri sthiti. Aur fir ye bhi diya ja raha hai ki agar koi private vyakti case ko file kar raha hai aur evidence ke liye fir appropriate authority ke agar kabze mein koi evidence hai to usko court adeshit kar sakti hai, nirdesh de न्यायालय के द्वारा दिया जा सकता है कि वो उस साक्ष्य को एविडेंस को यहाँ पर दाखिल करें. सो एंड दिस इज ओपन. आई थिंक मैडम वांट्स टू हियर समहाउ दैट उनके खिलाफ भी क्रिमिनल एक्शन, बट वी हैव सम डाउट ऑन दैट एस्पेक्ट बिकॉज पीसीपीएनडीटी एक्ट के अंतर्गत तो मैम क्योंकि वो ऑब्जर्वेशन जो है वो ड्यूटी के कॉन्टेक्स्ट में है, लेकिन जो ऑफेंस दिया गया है इसमें वो कहीं ना कहीं से ज्यादा केंद्रित है रेगुलेटिंग. अगर हम ऑब्जेक्टिव को ही देखें, रेगुलेटिंग और वो सब कुछ है, दैट इज विथ रिस्पेक्ट टू सच क्लिनिक्स और लेबोरेटरीज और सेंटर्स और अ पर्सन हु इज गोइंग और टेकिंग द असिस्टेंस ऑफ सच अ पर्सन फॉर सेक्स सिलेक्शन और सेक्स डिटरमिनेशन व्हाटएवर दैट बी. और बाकी मेरे ख्याल से इसमें सारी चीजें आ गई हैं. वही हम फिर से दोहराएंगे कि न्यायालय खासतौर पर इस चीज पर ध्यान दे कि फॉर्म एफ और फॉर्म एफ से संबंधित रजिस्टर. और यहाँ पे इसी उपक्रम में लोग एक और चीज़ यहाँ पे देख लें कि सेक्शन 18 के अंतर्गत भी एक रिक्वायरमेंट है कि रजिस्ट्रेशन आवश्यक है. रजिस्ट्रेशन अगर नहीं है तो कोई भी क्लिनिक नहीं चलाई जा सकती है. रूल्स के या अमेंडमेंट आने के पहले से अगर कोई क्लिनिक चल रही है तो एक निश्चित समय के अंदर उन्हें रजिस्ट्रेशन कराना होगा. तो सेक्शन 18 का भी यहाँ पे उल्लंघन है और वो सब कुछ कहीं ना कहीं से सेक्शन 23 और 25 के अंतर्गत ऑफेंस और पेनल्टीज हम वहाँ पे लगा सकते हैं. दिस इज फ्रॉम माय साइड. सूरी सर कुछ अगर ऐड करना चाहेंगे तो प्लीज. दैट्स ऑल, दैट्स ऑल. सब मैं बस सेक्शन 26 के बारे में सर कहना चाहती हूँ. दे आर इट इज मैंडेटरी फॉर द कंपनीज टू सबमिट रिकॉर्ड्स ऑफ सेल्ड मशीन. दे कैन ओनली सेल मशीन एंड दे हैव टू सबमिट रिकॉर्ड्स फॉर सेलिंग मशीन्स बिकॉज कंपनीज इफ यू लुक एट द मशीन्स व्हिच आर सोल्ड इन इंडिया आर नियरली 90,000. But if you look at, we have record of only 60,000 registered centers are there in India. So I think 30,000 machines are running somewhere unregistered, which is a big, and it is a investment and a return on investment. The companies are all foreign companies. So I think they are selling these machines because of gaining a lot of wasted interest these companies also have. So that's how I think. श्री राजेंद्र कुमार सिंह टू प्रेजेंट केस स्टडी नंबर 4. यू वॉन्ट टू एड समथिंग डॉक्टर पाठक? डॉक्टर पाठक यू वॉन्ट टू एड समथिंग टू द केस? अच्छा हाँ सर, वेलकम सर. आपको तो हम लोग देख नहीं पा रहे हैं इसलिए हम लोग थोड़े परेशान हो रहे हैं. आपका अगर वीडियो ऑन हो जाए सर. सर वुड यू लाइक टू ऐड समथिंग? इफ यू हैव बीन लिसनिंग द डिस्कशंस व्हिच वी हैड जस्ट बिफोर दिस केस एंड ड्यूरिंग द केस, सो वी वुड डेफिनेटली लाइक टू हियर फ्रॉम यू सर. प्लीज गो अहेड. सर ये राजीव को ऐड करना चाहूंगा, जहां तक एप्रोप्रिएट अथॉरिटी डीएम के रिस्पांसिबिलिटी का प्रश्न है तो क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन तो राजीव ने सही कहा है ये कि वो उचित नहीं होगा. हाँ डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग अवश्य उसके खिलाफ जो है हो सकती है. और
बाकी सीजीएम का जो कंपेंसेशन बहुत ही अच्छा रहा डॉक्टर साहब, प्लीज डॉक्टर साहब कंटिन्यू डॉक्टर साहब. ओके थैंक यू, नाइस टू सी यू सर, आफ्टर अ लॉन्ग टाइम आई थिंक यू हैव गेन्ड वेट. ओके सो वी गो अहेड विद द नेक्स्ट केस एंड आई थिंक नॉट क्रिमिनल but at least disciplinary it should start because DMs are not just taking interest and that is how nothing is happening in UP. So I definitely want something in there. But anyways, I would request Shri Rajen Kumar Singh ji from CGM Farukabad to present the case number 4. Sir, please. Good evening, all respected dignitaries. May I audible, ma'am? Yes, sir. Very much, sir. Okay, thank you, ma'am. Case number 4 is assigned to me to present. The case is an inspection was carried out by a team formed at the behest of district magistrate of Lakhimpur Khiri. Inspection was conducted in 12 USG centers in the district and it was a spontaneous procedure of which nobody was informed earlier. XX ultrasound center in Lakhimpur city was found to be in gross violation of many of the provisions of the PCPNDT Act, following where the violations found during the inspection. Question number one is, what violation have been committed in the instant case under the Act? There are several violations committed. The first problem is, there was no notice on the premises of the center to the effect that disclosure of sex of fetus was not done at the center. In this regard, Rule 4, Clause 1, Subclause 2 of the Act of the Rules 1996 provides that an application for registration shall be made to the appropriate authority in duplicate in Form A, duly accompanied by an affidavit containing an undertaking to the effect that the genetic center, laboratory, clinic, combination thereof, as the case may be, shall display prominently a notice that they do not conduct any technique, test or procedure, etc., by whatever name called for detection of sex of fetus or selection of sex before or after conception. In this regard, Section 7, Rule 17, Clause 1 is also provided that every genetic counseling center, genetic laboratory, genetic clinic, ultrasound clinic, and imaging center shall prominently display on its premises a notice in English and in the local language or languages for the information of public to effect that disclosure of sex of the fetus is prohibited under law. Hence, it is a violation of Rule 4.1, subclause 2, and 17, clause 1, which is punishable under Section 23 of the Act. A second violation committed by the center is a copy of registration certificate was not displayed in a conspicuous place at the center. In this regard, Section 19, Clause 4 of the Act provides that the certificate of registration shall be displayed by the registered genetic counseling center, genetic laboratory, or genetic clinic in a conspicuous place at its place of business. In this regard, Rule 6.2 is also important, which provides, having regard to the advice of the advisory committee, the appropriate authority shall grant a certificate of registration in duplicate in Form B to the applicant. One copy of the certificate of the registration shall be displayed by the registered genetic counseling center, genetic laboratory, genetic clinic, ultrasound clinic, or imaging center at a conspicuous place at its place of business. So the center is not displayed the copy of registration, and it is the violation of Section 19, Clause 4 and Rule 6, Clause 2 of the Act, which is punishable under Section 23 of the Act. The third violation committed by the center, that the copy of Bayer Act and rules made thereunder was not available at the center when asked by the inspection team. Rule 17.2 provides at least one copy of each of the Act and these rules shall be available on the premises of every genetic counseling center, genetic laboratory, genetic clinic, ultrasound clinic,
and imaging center and shall be made available to the clientele on demand for perusal. Since the center has not having the copy of Bare Act and rule, hence it is the violation of Rule 17 Class 2, which is also punishable under Section 23 of the Act. And the fourth problem, that register carrying the names and full address of men and women who had undergone ultrasound procedures, tests, names of their spouse, father, and the date on their first reporting for such test procedure in serial number, serial order was not regularly maintained at the center. Rule 9 provides that every genetic counseling center, genetic laboratory, genetic clinic, ultrasound clinic, and imaging center shall maintain a register showing in serial order the names and addresses of the men or women given genetic counseling, subjected to prenatal diagnostic procedure or prenatal diagnostic test, the names of their spouses or fathers, and the date on which they first reported for such counseling procedure or test. The registration center has not fulfilled this requirement, hence it is also a violation of Rule 9 Class 1, which is punishable under Section 23 of the Act. And the fifth problem, copies of Form F showed blank columns, full address of the patient was not mentioned, and serial numbers did not match with the register entries. In this regard, Rule 9 Class 4 provides that the record to be maintained by every genetic clinic in respect of each man or woman subjected to any prenatal diagnostic procedure, technique, test, shall be specified in Form F. Since this center has not complied this section, it is a violation of Rule 9 Class 4, which is also punishable under Section 23 of the Act. And the sixth problem is, doctor conducting the ultrasound procedure test was not the same as the one whose name had been submitted at the time of applying for registration in Form A. In this regard, Rule 13 provides 13. That every genetic counseling center, genetic laboratory, genetic clinic, ultrasound clinic, and imaging center shall intimate every change of employee, place, address, and equipment installed to the appropriate authority within a period of 30 days of such change. This center has not done this, hence it is also a violation of Rule 13, which is also punishable under Section 23 of the Act. And the last one, that the name and the designation of the doctor conducting the ultrasound procedure test was not displayed on the USG reports found at the center. In this regard, Rule 18 is about the code of conduct to be observed by the person working at genetic counseling centers, genetic laboratories, genetic clinics, ultrasound clinics, and imaging center, etc. In subclass 9, it is mentioned that doctor has to write his her name and designation in full under his her signature. In this case, the center has violated Rule 18 Class 9, which is punishable under Section 23 of the Act. And the second question is, who all will acted against as defendant in the instant case? In my opinion, in the instant case, owner of the ultrasound center, manager of the ultrasound center, and the doctor of the ultrasound centers may be added, will be prosecuted. And the question number third is, what evidence would be adequate for the court to reach a verdict? In this instant case, documentary and oral evidence are to be adequate. As far as documentary evidence is considered regarding the problem number 4, 5, and 7, documents that are registered, Form F, USG report, and the panchnama is essential. On USG report, signature of doctor is also to be proved by the handwriting expert. As far as problem number 1, 2, 3, and 6 are concerned, panchnama is essential. Digital evidence like videography, CD, if done at the time of search and seizure, is also important piece of evidence.
oral evidences such as evidence of complainant, two independent witness are to be adequate to reach a verdict. And the last one, what punishments, relief would be the court grant in the instant case? The concerned ultrasound center has violated the several sanctions and rules which are punishable under Section 23 of the Act. Section 23 provides imprisonment for a term which may extend to 3 years and with fine which may extend to 10,000 rupees. And on the subsequent conviction, the imprisonment which may extend to 5 years and with fine which may extend to 50,000 rupees. And the name of the registered medical practitioner shall be reported by the appropriate authority to the state medical council concerned for taking necessary action, including suspension of the registration if the charges are framed by the court, and till the case is disposed of on conviction for removal of his name from the register of the council for a period of 5 years for the first offense and the permanently for the subsequent offense. Thank you very much for present hearing. Thank you, sir. So Tripathi sir, would you like to add something, and then the other panelist, Rajiv sir? Is there any observation coming, sir? I think अच्छा इन्होंने presentation किया है. सबसे पहले इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद. इन्होंने सभी कुछ cover कर लिया है. I think this is a wonderful presentation. अब कुछ सिर्फ ऐड करने के लिए कुछ हम अपनी तरफ से नहीं कहेंगे, सूरी सर को कहेंगे अगर कुछ ऐड करना हो तो. वेलकम सर. बहुत बहुत मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूंगा राजेंद्र जी को, एक और मैं डॉक्टर नीलम सिंह साहब को भी कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूंगा, क्योंकि आपकी जो केस स्टडी 4 थी वो अपने आप में पीसीपीएनडीटी का पूरा एक्ट है. और इस एक्ट के मुझे लगता है कि कोई भी इसके प्रॉब्लम्स का कोई ऐसा कोण नहीं है जो सिंह साहब ने छोड़ा हो. हम लोगों ने कहने के लिए हम लोग केवल आपको धन्यवाद दे सकते हैं इतनी वृहद और इतने विविध जो है वो एक्सप्लेनेशन के लिए. और खास करके कल जो हमारे प्रेजेंटेशंस हुए थे उसमें इन काफी अच्छा इन सारे बिंदुओं को कवर किया गया था, लेकिन कुछ कहने के लिए राजीव जी के लिए था. उन्होंने सेक्शन 13 रूल 13 के बारे में भी बताया और कुछ चीजें और ऐड की थी. तो आज राजीव जी मौन है इसका मतलब है कि ये बहुत ही शानदार प्रेजेंटेशन था. आपको बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू वेरी मच सर. आई थिंक सीजीएम सर से मुझे एक करा, जब आप रूल 18 ए की बात कर रहे हैं तो उसके साथ फिर सेक्शन 4 का 3 प्रोविजो जो है वो भी शायद आ जाएगा. मैं लीगल एक्सपर्ट नहीं हूँ, बट मैं जितना सुनती हूँ उसके हिसाब से मुझे लगता है कि वो भी कहीं ना कहीं उसका मेंशन शायद बहुत नहीं हुआ केस वहाँ पे, क्योंकि बस एक वो बस जी मैम बस हम लोग को एक ध्यान सर प्लीज आप 4 clause 3 का जो प्रोविजो है वो कहीं ना कहीं से बहुत इम्पोर्टेंट है एविडेंस के परस्पेक्टिव में, कि बर्डन शिफ्ट्स ऑन द अक्यूज्ड. नाउ एक बार जब प्रारंभिक रूप से हमने ये दे दिया कि ये सारी चीजें जो नहीं की गई थी, then the burden shifts on the accused to prove ki uske dwara koi bhi aparad karit nahi kiya gaya hai. That means the prosecution has to discharge apna wo kar diya ki ye cheeze wahan pe thi, uske baad wo seedhe ek presumption ho jata hai ki usne is adhiniyam ke antargat aparad kiya hai, aur fir wo burden jo hai wo purn roop se accused ki taraf shift kar jata hai ki ab wo sabit kare ki ye jo cheeze hai aur jo presumption law ka jo draw ho raha hai wo nirarthak hai aur uske dwara ye aparad nahi kiya gaya hai. सर चैट बॉक्स में एक सवाल है, हालांकि उस पर बातचीत हो चुकी है, और वो सवाल ये है कि कैन एनी सोशल ऑर्गेनाइजेशन फाइल ए कंप्लेंट. आई थिंक इसके पहले वाले केस में हम लोगों ने साफ लिया है जी, वो बात उसमें हो गई है. कोई डॉक्टर सुनील कुमार है, उन्होंने ये सवाल भेजा है. तो अब वी कम टू द लास्ट वन ऑफ टुडेज, एंड दैट इज द सीजीएम फ्रॉम श्री चिंताराम जी फ्रॉम कानपुर नगर, केस स्टडी नंबर 5. CGM Kanpur sir, please अपना CGM Kanpur श्री चिंताराम जी प्लीज अपना माइक ऑन कर लें. पहले से फोन कर दिया करो थोड़ा. अच्छा ही इज कनेक्टेड सर, प्लीज अपना माइक ऑन कर लें.
आप मुझे सुन पा रहे हैं? सीजीएम कानपुर सर, आप मुझे सुन पा रहे हैं? प्लीज अपना माइक ऑन कर लें और अपना केस प्रस्तुत करें प्लीज। हेलो, सो इन द मीन टाइम वी आर जस्ट वेटिंग फॉर वी आर कॉलिंग हिम। सो इन द मीन टाइम कैन आई रिक्वेस्ट डॉक्टर वैभव पाठक प्लीज टू शेयर that sex selection definition from the act, because that's very very important. How do we understand it and how do we take it? It's regarding. Hello. हाँ मैं online हूँ, आवाज वैभव can you read that? आवाज आ रही है जी जी अच्छा आ गए हैं सर, आ गए हैं। हाँ ठीक है वैभव, can you hold yourself? Hello. हाँ जी आ रही है सर, please go ahead। आवाज आ रही है? Okay, thank you। आ रही है सर, thank you। हेलो हेलो, यस सर प्लीज कंटिन्यू सर प्लीज। ये केस स्टडी नंबर 5 हमको दिया गया है, इसमें जी हेलो प्रेजेंट केस में एप्रोप्रिएट अथॉरिटी के आदेश पर एबीसी के अल्ट्रासाउंड प्रीमाइसेज में 4 मई 2012 को इंस्पेक्शन किया गया। इंस्पेक्शन के समय पाया गया कि एक प्रेग्नेंट वुमन जिसका नाम श्रीमती रीता सिंह है, उसका अल्ट्रासाउंड किया जा रहा था और कई महिलाएं वेटिंग में थीं। उस महिला से जब पूछा गया, वहां आने का कारण पूछा गया, तो उसने बताया कि वो अल्ट्रासाउंड कराने के लिए आई है। अल्ट्रासाउंड पूरा होने के बाद ऑपरेटर से जब पूछताछ की गई और उस प्रेग्नेंट महिला से पूछताछ की गई, तो उस महिला ने जानकारी होने से, उसकी कंसेंट लिए जाने से इनकार किया। उसका फार्म भी नहीं फुलफिल किया गया था। इंस्पेक्शन टीम ने ऑपरेटर से क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट के बारे में तो पूछताछ किया, तो उसके पास एडिक्वेट क्वालिफिकेशन भी नहीं थी। रिकॉर्ड में डॉक्टर का नाम डॉक्टर YXYZ दर्ज था, जबकि जो डॉक्टर मशीन ऑपरेट कर रहे थे उनका नाम डॉक्टर ABC था। इस चेंज की कोई सूचना भी एप्रोप्रिएट अथॉरिटी को नहीं दी गई थी। जो अल्ट्रासाउंड ऑपरेट कर रहे थे उनके पास एडिक्वेट क्वालिफिकेशन नहीं थी, वो बैचलर ऑफ आयुर्वेदिक मेडिसिन एंड सर्जरी थे, जो कि PCPNB एक्ट के अनुसार क्वालिफाइड नहीं थे इस काम के लिए। राम जी थोड़ा सा आप तेज बोले या माइक को अपने बहुत चेहरे के समीप ला दें, आवाज बहुत स्पष्ट नहीं आ रही है। ओके सर। इसके बाद सेंटर को सीज कर दिया गया और सील कर दिया गया। इसमें पहला क्वेश्चन जो है वो यह है, कौन सा वायलेशन या कौन सा ऑफेंस कमिट हुआ। इसमें पहली चीज तो सेक्शन 3 सब सेक्शन 2 का उल्लंघन वायलेशन हुआ है, क्योंकि जो ऑपरेट कर रहे थे अल्ट्रासाउंड को उनके पास एडिक्वेट क्वालिफिकेशन नहीं थी। क्वालिफिकेशन के संबंध में PCPNDT एक्ट के रूल 3 में क्वालिफिकेशन दी गई है और वो क्वालिफिकेशन ऑपरेटर के पास नहीं थी, तो इस नाते सेक्शन 3 सब सेक्शन 2 का वायलेशन होगा। इसमें सेक्शन 3(1) का भी वायलेशन है, क्योंकि सेलेक्शन का काम किया जा रहा था इसके द्वारा।
कोई रीजन फार्म में नहीं दिया गया था, जबकि सेक्शन 4 सब सेक्शन 3 का भी वायलेशन है, क्योंकि उसके लिए शर्तें दी गई हैं कि किन परिस्थितियों में अल्ट्रासाउंड किया जाएगा, ऐसा कोई रीजन शो नहीं किया गया था। सेक्शन 4 के सब सेक्शन 3 के प्रोविजो में यह कहा गया है कि क्लिनिक में इसका पूरा अभिलेख रखा जाएगा कि उसके जिसका अल्ट्रासाउंड किया जा रहा था उसके पूरा डिटेल रखा जाएगा, किन परिस्थितियों में क्या आवश्यकता थी अल्ट्रासाउंड करने की वो अभिलेख रखा जाएगा, वो भी नहीं किया गया था। फार्म या 4G भी नहीं भरा गया था उसका, महिला की कंसेंट नहीं ली गई थी। सेक्शन 5 का भी वायलेशन है, 5-6, क्योंकि उस महिला की लिखित सहमति नहीं थी। सेक्शन 6 का भी वायलेशन है, क्योंकि रीजन का उल्लेख नहीं था कि किन परिस्थितियों में किया जा रहा था, इस नाते प्रिजम्पशन ये होगा कि वो सेक्स डिटरमिनेशन के पर्पज से किया जा रहा था अल्ट्रासाउंड। सेक्शन 29 का भी वायलेशन है, जिसमें ये कहा गया है कि मेंटेनेंस ऑफ रिकॉर्ड की बात कही गई है, यहाँ पर वो भी मेंटेन नहीं किया गया था। तो इन सारे सेक्शन का वायलेशन है। रूल 13 PCPND एक्ट का भी वायलेशन है, क्योंकि अगर नाम में डॉक्टर के नाम में या ऑपरेटर के नाम में या उस स्थान के बारे में कोई चेंजेज हैं, तो उस चेंज के 30 दिन के पहले प्रेस्क्राइब अथॉरिटी को लिखित में सूचना दी जानी चाहिए। यहाँ पर डॉक्टर के नाम में चेंज था, लेकिन इसकी कोई सूचना अप्रूवल अथॉरिटी को नहीं दी गई थी, इस नाते रूल 13 का भी वायलेशन है। दूसरा क्वेश्चन है कि हु विल बी एक्टेड अगेंस्ट डिफेंडेंट। इसमें डॉक्टर ABC जिसके नाम से प्रिमाइसेस था उनको प्रोसिक्यूट किया जाएगा, डॉक्टर XYZ जिनके द्वारा ऑपरेट किया जा रहा था, जिनके पास एडिक्वेट क्वालिफिकेशन नहीं थी इसके बाद भी उनके द्वारा ऑपरेट किया जा रहा था, उनको प्रोसिक्यूट किया जाएगा। प्रेग्नेंट लेडी, कहीं पर यह नहीं आया है कि वो स्वेच्छा से करवा रही थी या उस पर कोई दबाव था। अगर उसने स्वेच्छा से सेक्स डिटरमिनेशन के लिए टेस्ट करवाया तो उसको भी प्रोसिक्यूट किया जाएगा, क्योंकि प्रिजम्पशन यही होगा कि उस स्वयं इच्छा से ही वो अल्ट्रासाउंड करवा रही थी। प्रेग्नेंट लेडी के हस्बैंड या रिलेटिव को भी प्रोसिक्यूट किया जाएगा, क्योंकि उसके लिए उन्होंने या तो विवश किया या फिर उत्प्रेरित किया, क्योंकि ऐसा कहीं नहीं इसमें आया है कि कोई इंड्यूसमेंट उस महिला को नहीं दिया गया उसके हस्बैंड या रिलेटिव द्वारा। क्वेश्चन 3 है, एविडेंस क्या होगी इसमें। इसमें एक एविडेंस तो होगी वो जो टीम ने सर्च किया और सीज किया उसके बारे में जो भी मेमो सीजर मेमो बना होगा, वहाँ पर एविडेंस कलेक्ट किए होंगे, रजिस्टर कलेक्ट किए होंगे, वो सारे एविडेंस होंगे, ये सब डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होंगे। उस महिला को, अगर उस महिला को विवश किया गया है अल्ट्रासाउंड के लिए, तो उसका भी उसकी एविडेंस मटेरियल होगी उस डॉक्टर और उसके नातेदारों के खिलाफ। उसकी रिटन कंसेंट नहीं ली गई है, ये भी एविडेंस में दिखी जाएगी। इंस्पेक्शन टीम के मेंबर की एविडेंस ली जाएगी। चौथा क्वेश्चन इसमें है, पनिशमेंट क्या होंगे। इसमें सेक्शन 23 PCPND सेक्शन 23 के अंतर्गत 3 साल की सजा या 10,000 रुपये तक का जुर्माना है अगर वही अपराध पश्चातवर्ती अपराध है, तो फिर
सजा की अवधि 5 वर्ष और जुर्माना 50,000 तक का होगा। रजिस्ट्रेशन का सस्पेंशन किया जा सकता है। हेलो, हाँ सर, हैव यू फिनिश्ड सर? क्वेश्चन नंबर 5 है। व्हाट शुड बी हैव बीन टेक एक्शन टेकन आफ्टर गिविंग शो काज नोटिस। शो काज नोटिस देने के उपरांत उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल किया जा सकता है या सस्पेंड किया जा सकता है, जैसी भी स्थिति हो। अगर चार्ज बन जाता है तो तब जब तक ट्रायल चलेगा तब तक के लिए रजिस्ट्रेशन सस्पेंड रहेगा, और अगर कन्विक्शन हो जाता है तो 5 साल तक के लिए उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल रहेगा। Okay, so thank you very much, sir. Sir, आपको कुछ अभी और ऐड करना है? CGM sir? नहीं, हो गया। हो गया। Two things, एक तो definitely मैं response चाहूंगी राजीव सर से कि husband को भी उन्होंने कहा है कि husband, क्योंकि उनकी मर्जी से ही हुआ होगा, एक ये बात। और दूसरी ये बात, यहाँ मैं फिर से सेक्शन 6 की जो कंपनीज के लिए है उसकी बात करना चाहूंगी। और यहाँ पे मैं जो नोडल ऑफिसर जिन्होंने इस क्लिनिक को रजिस्ट्रेशन दी है उसकी भी बात, क्योंकि क्वालिफिकेशन आप अगर देखें इस केस स्टडी में जो फोटोग्राफ डॉक्टर का दिया गया है वो एक आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं। तो आयुर्वेदिक डॉक्टर किसी भी तरह से क्वालिफिकेशन की आप डेफिनेशन देखेंगे तो इंडियन मेडिकल काउंसिल एक्ट के तहत रजिस्टर्ड लोग ही रजिस्ट्रेशन मिल सकता है। तो ये रजिस्ट्रेशन कैसे किया गया अप्रोप्रिएट अथॉरिटी के द्वारा, एक ये सवाल। और दूसरा, क्या उसके हस्बैंड को भी केस में उसके बारे में, ये दो चीजें हैं सेक्शन 6 के बारे में, उसके बारे में राजीव सर प्लीज, और कुछ और भी आपके ऑब्जर्वेशन सूरी सर, राजीव सर हो तो प्लीज। सूरी सर हैं, सूरी सर डन प्लीज। निश्चित रूप से जो दो प्रमुख इसमें समस्याएं थी, एक जो नाम चेंज करने के संबंध में था कि कोई व्यक्ति किसी का और नाम डॉक्टर का था और कोई और डॉक्टर जो है वहाँ पर कर रहा था, तो ये रूल 13 के बारे में हम लोगों ने बताया ही है इसके बारे में। और रूल 31B का भी अपने आप में उल्लंघन है, रूल 18 सब क्लॉज 2 और 4 का भी उल्लंघन है, सेक्शन 3 का भी उल्लंघन है, इसको हम लोग पहले भी रिइटरेट कर चुके हैं। सेक्शन 5 के सब क्लॉज 1 में ए बी सी तीनों के क्लॉज के अंतर्गत मुझे लगता है कि इससे यह आच्छादित होता है मैम। और सेक्शन 29 जो मेंटेनेंस ऑफ रिकॉर्ड के बाबत बात करता है उसके बाबत भी, और सेक्शन 4 सब क्लॉज 3 को भी का भी आच्छादन इस मामले में है। निश्चित रूप से जहां पर जो अथॉरिटीज इसको रजिस्टर करती हैं उनके लेवल पर भी अपने आप में फॉल्ट है कि जो व्यक्ति रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर के रूप में अगर काउंसिल इंडियन मेडिकल काउंसिल में रजिस्टर ही नहीं हो सकता तो उसको उस रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट को जारी करने के लिए, तो ये अपने आप में भी एक रूल का वॉयलेशन है और तदनुसार एक दंडनीय अपराध की श्रेणी में ये भी है, ये अपने आप में ये भी एक विचारणीय प्रश्न है। अपने आप में बहुत अच्छा सीएमएम कानपुर साहब ने इसको प्रेजेंटेशन किया, थोड़ा और बेहतर हो सकता था, मुझे लगता है कि थोड़ा हम लोग और इसको और अच्छा कर सकते थे, फिर भी बहुत एक अच्छा प्रयास रहा। इस बिंदु के अलावा एक थोड़ा सा और भी मैं जिक्र करना चाहता हूँ, जहाँ पर मशीन्स और कंसर्न काउंसलिंग सेंटर्स के बाबत जब कोई शिकायत या कंप्लेंट दाखिल हो जाती है तो अमूमन वो अल्ट्रासोनोग्राफी सेंटर्स की जो मशीन्स हैं उसके सस्पेंशन की कार्यवाही भी तत्काल अमल में लाई जाती है, या न्यायालय भी उस बाबत भी निर्देश दे सकता है। निश्चित रूप से आपके सामने कुछ इस तरह की एप्लीकेशंस भी पड़ सकती हैं जो कंसर्न मशीन्स को रिलीज करने की एप्लीकेशंस हो, और यह एक मिसलेनियस एप्लीकेशन के बाबत उन मामलों में दी जा सकेंगी। मान लिया कि आपने अगर किसी व्यक्ति की बेल खारिज भी की है
तो मान लिया अगर वो उच्चतर न्यायालय से अगर बेल होकर आ जाती है तो उसके बाद वो निश्चित रूप से आपके सामने आते हैं कि साहब अब हमारी बेल हो गई है, जिस तरह अन्य सामान्य मामलों में आते हैं कि अब इस मशीन को रिलीज कर दिया जाए। तो यहाँ पर मेरा ये आपसे अनुरोध है कि कृपया आप देख लें, यदि आपने उनके सस्पेंशन की कार्यवाही के लिए या उसके लाइसेंस रिवोकेशन के लिए नहीं लिखा है तो भी आप कंसर्न एप्रोप्रिएट अथॉरिटी से, डीएम से, एसडीएम से, सीएमओ से इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें और वो जानकारी प्राप्त करके अपने पास रखें, देखें उस मामले में कि कोई लाइसेंस उसका अभी भी सस्पेंडेड है। अगर रिवोक्ड है तो निश्चित रूप से एक परपेचुअल ऑफेंस के रूप में होगा अगर आप इसके रिलीज, इस मशीन को रिलीज करने के बारे में सोचेंगे। ये उसी तरह की बात हो गई कि अगर किसी लाइसेंस्ड रिवॉल्वर के से अगर कोई अपराध घटित हुआ हो और उसको आर्म्स एक्ट की धारा 17(3) के अंतर्गत डीएम के द्वारा, लाइसेंसिंग अथॉरिटी के द्वारा खारिज कर दिया गया हो और वो रिवॉल्वर आपके सामने रिलीज होने के लिए, बाद में कुछ लोग होस्टाइल हो जाए और आपके सामने रिलीज होने की एक एप्लीकेशन उस रिवॉल्वर को पड़ जाए, तो निश्चित रूप से वहां पर आपको लाइसेंसिंग अथॉरिटी से ये मांग के चलना होगा कि क्या इस लाइसेंस, इस रिवॉल्वर के बाबत कोई एक लाइसेंस अभी भी प्रादुर्भाव में है, अस्तित्व में है। तो अगर उस मशीन के बारे में कोई लाइसेंस अस्तित्व में ही नहीं है, रिवोक्ड हो चुका है या सस्पेंडेड ही है, तो भी आप उस मशीन को रिलीज करने पर विचार नहीं करेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो इन चीजों को भी और गहन पर्यवेक्षण की आवश्यकता है। मैं राजीव जी से कहना चाहूंगा कि अगर कुछ सप्लीमेंट करना चाहें, और डॉक्टर वैभव जी भी है, इंतजार, उसके बाद समाप्त करें हम लोग। हाँ, क्योंकि मैम कहीं ना कहीं से इंडियन मेडिकल काउंसिल एक्ट भी जो है 1956 का, वो कहीं ना कहीं से पिक्चर में आएगा कि क्वालिफिकेशन जो है उसमें रिक्वायर्ड जो क्वालिफिकेशन था वो था, नहीं था तो किसने दिया, और फिर वहाँ पे कहीं ना कहीं से एप्रोप्रिएट अथॉरिटी पर भी प्रश्न उठता है कि उन्होंने रजिस्ट्रेशन या जो भी एडवाइजरी कमेटी है उसके पास इसके संबंध में शिकायत की जा सकती है कि गलत तरीके से इसमें रजिस्ट्रेशन कराया गया है या अनुमति दी गई है। और चूँकि वहाँ पर भी एक लीगल मेम्बर होते हैं, आई थिंक वहाँ पर भी हम रेफर कर सकते हैं मैटर कि इसमें कहाँ से मिली भगत थी, किस तरीके से एक गलत तरीके से किसी क्लिनिक को या डॉक्टर को जिसके पास की क्वालिफिकेशन नहीं था उसको क्वालिफिकेशन न रहते हुए रजिस्ट्रेशन दी गई है। दिस वुड बी अ सेपरेट मैटर विच विल हैव टू बी लुक्ड इनटू। और उसमें भी 5 साल तक की सजा का प्राविधान किया गया है, उसमें भी हाल में संशोधन 2019 में कुछ किए गए हैं इंडियन मेडिकल काउंसिल एक्ट 1956 वाले में, तो वो भी मेरे ख्याल से हम देखें, लेकिन that would be a separate matter, लेकिन that is also something that has to be taken into consideration if any case of that sort comes up before the court. सर, एक प्रश्न बार बार आ रहा है चैट बॉक्स में, लोग लिख रहे हैं रिलीज ऑफ मशीन के संबंध में, जो सूरी सर ने बहुत ठीक से कहा, और मैं एग्जैक्टली क्योंकि मैं इतना मुझे याद नहीं रहता, तो मैंने कोई जजमेंट पढ़ी भी है जिसमें रिलीज ऑफ मशीन के लिए हाई कोर्ट की कोई जजमेंट है, उन्होंने कहा कि नहीं, क्योंकि वो रिपीटेड ऑफेंस हो सकता है तो उसको रिलीज ना किया जाए, क्योंकि वो कहते हैं कि पेरिशेबल आइटम है, खत्म हो सकता है, लेकिन उन्होंने कहा है कि उसको रिलीज कर देना रिपीटेड उस तरह की वो हो सकती है और दोबारा से गलत प्रयोग हो सकता है, इसलिए उसको रिलीज ना करा जाए। जैसे अभी सूर्य सर ने कहा, चैट बॉक्स में कई सारे सवाल हैं कि उसको रिलीज कर जाए। हमें ये भी ध्यान में रखना होगा कि कोई किसी मशीन का प्रयोग तभी कर सकता है जब उसको एप्रोप्रिएट अथॉरिटी या जो भी उसके लिए अथॉरिटी है रजिस्ट्रेशन करे या उसके रजिस्ट्रेशन को रिन्यू करे। अब है कि अगर हम मशीन को रिलीज कर देते हैं, उसका रजिस्ट्रेशन नहीं या रिन्यूअल नहीं हुआ है, तो उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो अगर ऐसा कोई एप्लीकेशन आता भी है तो वी विल हैव टू सीक अ रिपोर्ट फ्रॉम द एप्रोप्रिएट अथॉरिटी कि इसके रजिस्ट्रेशन के संबंध में क्या हुआ है, क्या रजिस्ट्रेशन उसका अभी भी सस्पेंडेड है। और दूसरी चीज है कि यहाँ पर भी कोर्ट के ऊपर एक दायित्व है कि चूंकि एक बार अगर आपने कॉग्निजेंस ले लिया है और चार्ज फ्रेम कर दी है, तब आप उसको सस्पेंशन उसके रजिस्ट्रेशन के लिए भी देते हैं, तो भी एक दायित्व बन जाता है कि हम मैटर को कितना जल्दी डिस्पोज कर देते हैं कि अगर कन्विक्शन होता है सो फार सो गुड, अगर नहीं होता है तो फिर वो उस दरमियान प्रैक्टिस या उसको सामान्यतः रिलीज नहीं की जानी चाहिए। लेकिन वही जैसे सर ने कहा कि अगर कुछ करना है हमें सबसे पहले एप्रोप्रिएट अथॉरिटी से रिपोर्ट जरूर लेनी चाहिए या लेनी होगी रादर कि इसमें क्या चल रहा है, उसके जो रजिस्ट्रेशन सस्पेंड की गई थी उसमें क्या स्थिति है, क्योंकि वह अधिकार जो है रेड सेक्शन 19 रेड सेक्शन 20 वो एप्रोप्रिएट अथॉरिटी के पास ही है। अगर हम रिलीज भी कर देते हैं तो सिंस उस इक्विपमेंट के संबंध में वहाँ पे अथॉरिटी की तरफ से डिसीजन लिया गया है कि उसको सस्पेंड किया गया है या कैंसिल कर दिया गया रजिस्ट्रेशन, और यहाँ पर भी
फॉक्सी कोर्ट जो हम लोग अभी जजमेंट की बात कर रहे थे, वहां पर भी ये प्रश्न उठाया गया कि दिस अमाउंट्स टू डबल जियोपार्डी, कि एक तरफ उसका मुकदमा भी चल रहा है और राइट टू लाइवलीहुड जो है विच इज अ फंडामेंटल राइट अंडर आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, वह भी उसके प्रोफेशन का जो अधिकार है वह भी वहां पे बाधित है। तो ऑनरेबल कोर्ट ने वहां पे कहा है कि दिस डज नॉट अमाउंट टू डबल जियोपार्डी, वो दोनों चीजें अलग हैं, एंड कैंसिलेशन इंक्लूड्स सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन, और अगर रजिस्ट्रेशन सस्पेंडेड है तो हम इक्विपमेंट को अगर छोड़ भी देते हैं तो उसका कोई उपयोग वो नहीं कर सकता है, और प्रिजम्पशन रहेगा कि सस्पेंशन के बावजूद अगर वो रिलीज करा रहा है तो ही विल पुट इनटू इलीगल यूज, ही विल पुट दैट टू यूज विदाउट रजिस्ट्रेशन। तो इन सब चीजों को देखते हुए मेरे ख्याल से बाकी ऑफिसर्स हमारे अद्भुत हैं, बहुत नॉलेजेबल हैं, तो रजिस्ट्रेशन रिलीज के मामले में बहुत फूट के और नॉर्मल सर्कमस्टांसेस तो मेरे ख्याल से नहीं किया जाना चाहिए। वेरी राइट। सो सिंस वी हैव सम केसेस ऑफ पुंसवान दैट कैप्सूल इन गोरखपुर, सो आई वुड लाइक डेफिनेटली टू ड्रॉ योर अटेंशन, डॉक्टर पाठक कैन यू जस्ट गो ऑन दैट सेक्स कलेक्शन थिंग, just to read that what how the sex selection is defined in the law, so can you just read that for everybody's knowledge? Right, ma'am. So if we see the section if we see the section 2 of the subsection O, it says that sex selection includes any procedure, technique, test or administration or prescription or provision of anything for the purpose of ensuring or increasing the probability that an embryo will be of a particular sex. So this I wanted to bring in discussion because aise cases hain UP mein 3-4 case hain aise jisme ki punswan capsule punswan becha ja raha tha, Gorakhpur ke hain, Kushinagar ka hai, Kaushambi ka hai, aur ye capsule beche ja rahe the ki isse putra ki prapti hogi, तो जब आप इन केसेस को देखेंगे तो शायद ये जो सेक्स सिलेक्शन की डेफिनेशन है बाय एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एनीथिंग एनी ड्रग और बाय प्रिस्क्रिप्शन, प्रिस्क्रिप्शन का मतलब है इंटरनेट में भी कोई पूजा पाठ, कोई ताबीज, कोई जंत्र मंत्र तंत्र, आई थिंक उसकी जो एम्बिट है इज वेरी वेरी वाइड, तो उसके डेफिनेशन को लेके आप लोग उस लाइट में इन जजमेंट्स को देखेंगे, इसलिए मैं इसका जिक्र लेके आई। वी हैव ऑलमोस्ट फिनिश्ड ऑल द केसेस, द प्रेजेंटेशंस वर रियली वेरी वेरी गुड, एंड टू सम अप एंड टू से थैंक यू टू एवरीवन टुडे इवनिंग, आई विल रिक्वेस्ट मिस्टर अर्शद हु इज पार्टिसिपेटिंग इन द वर्कशॉप फ्रॉम प्लान इंडिया। प्लान इंडिया इज ए ऑर्गेनाइजेशन हु इज बीन सपोर्टिंग वात्सल्य फॉर मेनी मेनी ईयर्स टू कंडक्ट सच प्रोग्राम्स, सो अर्शद प्लीज, एंड आई विल रिक्वेस्ट यू टू बी लिटिल ब्रीफ बिकॉज यू नो it's time everybody is wanting to go. I thank Dr. Rajesh Tripathi sir who is left because he has to attend a very important meeting in Nyaya Vibhag, so he's already left, and I really thank him because despite being so busy he was there with us for some time, though there was little technical glitch and he couldn't really participate in the discussions, but he has vast knowledge on the subject and we wanted him to be on the panel, so thank you, and then I invite Arshad to please formally thank everyone. Yeah, good evening everybody. And I think in the whole discussion went very well, and the whole act, where the act has been discussed, the rules are discussed starting from section 2 to 29. So I think this is very fruitful, and I think all CGMs those who have participated has got very deep information, and definitely results will come in future. I really appreciate, really thanks the presence of Mr. Suri sir, Mr. Maheswaran sir, who have been, have been the part of this the entire webinar from 18, and they will be continuing till tomorrow, and they're giving full time into that. They have done a very good study of the act rules, and they have been well prepared, to justify everything. And definitely, this is the support of JTRI. Because of that, we have successfully organized this program. So really, very very thanks to JTRI and Sir Maheswaram sir and Suri sir, and I think the other distinguished guests, and the most important people are the CGM Institute of Medicine, because whole
you know, burden of these things are going to come over the CGMs, and they have very actively participated in this. They did the very hard work to come across to the entire preparation presentation. So much I'm thankful. I'm also thanking to Dr. Neelam Singh, because she has really done a good job to organize the seminar and has done a very good preparation, very good facilitation of it also. Hoping tomorrow also will go good. And by the time next year, we will be coming with the disposal of many of the cases which are pending in the courts. Thank you very much on behalf of panel and Vasalya. Okay. Hamein samajh nahi. Thank you, everyone. Thank you. I just announced the closure of the workshop. Thank you very much. Thank you. Arey, itne se kyun nahi bola? Ma'am, awaaz aa rahi thi na hame.